Good evening, ladies and gentlemen, honorable dignitaries, and our student managers. I am Ms. Priya from River Jhelum, and I extend my warm welcome to you all for the induction program, which consists of the lecture series for the year 2019 and 21, where work is worship in the most crowded city, Mumbai. Dabbawalas transport fresh home-cooked lunches to the Mumbai officers and the workers there. Each day, with a huge weight on his head, a Dabbawala covers 65 kilometers every day, making less than one error among 6 million deliveries every day. This is a network of 5,000 men, and they deliver above 2 lakh tiffin boxes daily. They have been doing this since 125 years from the year of their foundation, 1890. Friends, as far as they are concerned, people have a misconception that they are caterers. Basically, they are not. The job is not simple. At early morning, they collect the lunch boxes from the respective homes and deliver them to the office workers. And then, when the lunch time is over, they again collect the lunch boxes after the lunch time and return it back to their homes by the evening time. So this job is not simple. Since the people at Mumbai, they start very early in the morning and it is not comfortable for them to carry their lunch boxes along. Since people at Mumbai start early, they cannot carry their lunch boxes, and this task is very difficult. But the most amazing thing here is that every Dabbawala is basically illiterate, but their work is full of literacy. And this is the reason that Dabbawalas have been given Six Sigma ranking by Forbes Group and also ISO 9001 and 2000 certification for their accuracy and customer satisfaction. Dabbawalas, and Dabbawalas also rose to international fame after their historic visit of English Prince Charles, followed by Sir Richard Branson, the chairman of Virgin Group England. Mumbai Dabbawalas is literacy to work with so much of commitment, passion, and structural behavior. The structural behavior is such as they have three distinctive groups: the governing body, the team leader, and the Dabbawalas. Also, they work efficiently without use of any technology apart from the motorized trains, that is the Mumbai local trains, and other than that, they make use of hand-drawn carts and bicycles. So today, amongst us, we have respected Mr. Raghunath D. Medke, President of Mumbai Dabbawalas Association. Sir, I kindly request you to please take on the dais and guide us along with the managing qualities of the Mumbai Dabbawalas. Thank you. If you visit Mumbai, you are bound to notice the Dabbawalas. You may not realize this, but the Dabbawalas are a very important part of life in Mumbai. They are the ones who make sure that nearly 200,000 people get their lunch in time at their offices or schools every day from home. Their operations are so efficient that world personalities like Prince Charles and Richard Branson have visited them. They have been invited for lectures at business schools. They are even said to be Six Sigma compliant. Now, what is a Dabba? A Dabba is simply a tiffin box carrying home-cooked food, which is to be delivered from the home to a person in an office or a school. And the Dabbawala is a person who picks up the food from the home and ensures that it is delivered to the right office, to the right person on time. Namaskar, mera naam Raghunath Dondiwa Medge hoon. Main Dabbawala Association ka president hoon. Hamari dabba ka service 18 se 90 se shuru hai. Hamari total 5000 members Bombay mein karyarat hai. It all may sound fairly simple, but imagine doing this in one of the most densely populated cities in the world. The Dabbawalas have high rates of accuracy and their error rates are shockingly 1 in a million only. And what is even more impressive, that all the Dabbawalas are fairly illiterate and have no use of any technology. The only motorized transport used is the Mumbai local trains. Other than that, they make use of hand-drawn carts and bicycles. My group's cycle is Andheri station. I leave it. So I use another group's cycle delivery point. And my cycle, people use it. The dabbas or the lunch boxes have a color coding scheme, which makes sure that they get to the right destination. The structure of this organization is fairly flat. It has just three levels. First, the governing body. Second, the team leads or the supervisors. And third,
the Dabbawalas. And everyone is an equal shareholder in this organization. There are no bosses and the earnings are equally divided. Har ek banda ka kaam team ke liye karna hai. Agar ek banda kam kaam karega to puri team ki income source low ho jati hai. All the Dabbawalas come from the same Varkari sect. And whenever any replacement is required, villages that have this Varkari sect are approached for suitable candidates. To join this organization as a Dabbawala, the Dabbawalas have to bring a few things. A long wooden crate, two bicycles and rupees 20 for a Gandhi cap that they wear. And how much do you think would it cost to avail of this very efficient Dabba service? Less than $10 a month. While the operations are fairly simple, the Dabbawalas are now beginning to work with newer technologies. You can SMS them or you can also log on to their site mydabbawala.com to avail of their services. Abhi London mein bhi Prince Charles ke shaadi mein ja ke aaya hu. Italy mein do baar jaane ka mauka hame mila hai. Forbes magazine ne bhi हमारी रिसर्च की थी, बीबीसी ने भी डॉक्यूमेंट्री वहाँ बना के दी थी हमारे ऊपर. देखते हैं कि इनको क्यों ना सिक्स सिग्मा देना चाहिए, हमें तो पता ही नहीं सिक्स सिग्मा क्या है. And given their reach in Mumbai, Microsoft has also partnered with the Dabbawalas. The Dabbawalas distributed leaflets and wore Microsoft branded clothes to spread awareness of genuine Windows softwares to their customers. 5000 Bombay ke dabbe wale 4 lakh tiffin ka transaction per day local train se, cycle se aur manpower ki wajah se kar rahe hain. I'm Premjit Singh showing you Mumbai. Thank you. Suswagatam. Good evening, everybody. Pranam to elders, good evening to colleagues and loved youngsters. आज हमें श्री बालाजी सोसाइटी पुणे में बुलाकर हमारे व्यवस्थापन जानने के लिए आप सभी आतुर होंगे. आज के बालाजी सोसाइटी के डीन आदरणीय कर्नल बाला सुब्रमण्यम सर, आए हुए सभी प्रोफेसर, स्टाफ्स, देवी और सज्जनों, आपको भावी लाइफ के लिए शुभेच्छा और सदिच्छा. और माय डियर्स बालाजी सोसाइटी के स्टूडेंट, सबको भावी लाइफ के लिए शुभेच्छा और सदिच्छा. इंस्टीट्यूट के लिए कहना चाहता हूँ, मुसीबतों में शराफतों की शराफत कम नहीं होती, मुसीबतों में शराफतों की शराफत कम नहीं होती. आने दो दुनिया में बहुत सारी एजुकेशनल सोसाइटी, फिर भी श्री बालाजी सोसाइटीज की वैल्यू कम नहीं होती, वैल्यू कम नहीं होती, वैल्यू कम नहीं होती. और स्टूडेंट के लिए भी संदेश देना चाहता हूं, मुझे न मिली वह खुशी, मुझे न मिली वह खुशी जो आपने पाई. प्यारे दोस्तों, मुबारक हो तुम्हें श्री बालाजी सोसाइटी की प्यार भरी पढ़ाई, प्यार भरी पढ़ाई, प्यार भरी पढ़ाई. सबसे पहले वंदनीय गणेश जी को, आदरणीय ज्ञानेश्वर को नमस्कार करते हुए, जो हमारा डब्बावाला व्यवस्थापन है उनके बारे में आपको जानकारी देना चाहता हूँ. हमारा संस्था का नाम है मुंबई जीवन डब्बे वाहतूक मंडल और हमारा स्लोगन है मराठी में, एक में का सहाय करूँ अवगाची दरु सुपंत. इस तत्व से हम मुंबई में कार्य कर रहे हैं. ऐसे तो सब डब्बे वाले पश्चिम महाराष्ट्र से है, वारकरी संप्रदाय से जुड़े हुए हैं. हमारे पूर्वजों ने छत्रपति शिवाजी महाराज के सोल्जर्स यानी मावले बन के हिंदवी स्वराज्य स्थापना करने में मदद की थी, मगर राजे महाराजे चले जाने के बाद महाराष्ट्र एक संतों की भूमि मानी जाती है और साधु संतों की शिक्षा होती है. अन्नदान सबसे महान दान होता है, मानव सेवा से ईश्वर स्वरा प्राप्त होती है. और इसी तत्व से हम लोग बम्बई में जाके ये डब्बे का डिलीवरी काम शुरू किए. और जो हार्डवर्क करने के लिए शक्ति चाहिए वो हम छत्रपति शिवाजी महाराज से सीख चुके हैं. और बिजनेस करने के लिए जो लीनता चाहिए, नम्रता चाहिए, वो हम लोग साधु संतों से सीख चुके हैं. यानी शक्ति और भक्ति के बलबूते से इतना महान कार्य हम लोग 130 साल से मुंबई में कर रहे हैं. नेक्स्ट स्लाइड. जिन्होंने टर्बन पहने हमारे फाउंडर मेंबर है महादेव जी बच्चे, उनके बाजू में मेरे पिताजी धोंडीबाजी मेदगे और मैं खुद 1974-75 से बम्बई में डब्बे का डिलीवरी, आज भी मैं डब्बे का डिलीवरी कर रहा हूँ. यानी थर्ड जनरेशन से हम लोग बम्बई में डब्बे डिलीवरी का काम कर रहे हैं. नेक्स्ट अबाउट नूतन मुंबई टिफिन बॉक्स सप्लायर एसोसिएशन. हिस्ट्री स्टार्टेड इन 1819.
1890 से हम बम्बई में डब्बे के डिलीवरी का काम कर रहे हैं। आपको तो हिस्ट्री के बारे में जानकारी है ही। 1890 में आपने इंडिया के ऊपर अंग्रेज लोगों ने 150 इयर्स राज किया था। बहुत सारे विदेशी लोग इंडिया आए थे बिजनेस करने के लिए, डच, पुर्तगीज, अंग्रेज, पारसी। और 1890 में जब वो आए बम्बई में तो उन्होंने बम्बई का डेवलपमेंट का काम शुरू किया था। 1890 में बम्बई सिर्फ 3.5 गांव की थी। बम्बई के 3.5 गांव थे गिरगांव, नायगांव, माजगांव, राधागांव था गांव देवी। 7 बेटों की बम्बई और 3.5 गांव की बम्बई। अंग्रेज लोग जब आए 1890 में उन्होंने पहले बम्बई का डेवलपमेंट का काम शुरू किया। उनके साथ अपने इंडियन लोग भी काम कर रहे थे, जैसे कि रेलवेज हो, गवर्नमेंट ऑफिसेस हो, कॉलेजेस हो, हॉस्पिटल्स हो, रोड्स हो, और जहाँ भी इंसान को हार्ड वर्क करना होता है वहाँ लंच का खाना जरूरी होता है। उस जमाने में आज जैसे फास्ट फूड रेस्टोरेंट कहीं थे नहीं। एक अंग्रेज लोगों के साथ पारसी एक हाउसवाइफ आई विदेश से, उन्होंने गिरगांव में 100 डब्बा लंच का डब्बा बनाने का मेस शुरू किया था गिरगांव में। और ऐसे उन्होंने लंच के 100 डब्बे बनाने का मेस, मगर डब्बे वाले जरूर है। ऐसे हमारे डब्बे की शुरुआत अंग्रेजों के जमाने से आज तक शुरू है। चार्टर्ड रजिस्टर्ड इन 1956। आप सोचेंगे बिजनेस इतना जल्दी शुरू हुआ था, फिर रजिस्ट्रेशन क्यों देरी से हुआ? क्योंकि इंडिया परतंत्र होने के कारण हम रजिस्ट्रेशन कर नहीं सके। इंडिया को स्वतंत्रता मिलने के बाद हम लोग ने रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं। एवरेज एज स्कूलिंग, नीचे जो हमारे टोटल 5000 डब्बा वाला है उनमें से 2000 डब्बा वाला थम्सअप है। थम्सअप यानी मैं कोल्ड ड्रिंक्स कोई ऐड नहीं कर रहा हूँ। थम्सअप जो होते हैं जो साइन की जगह थम्स लगाते हैं, जो एक दिन भी स्कूल में नहीं जा सके ऐसे लोग मैं संभाल रहा हूँ। बाकी 3000 लोग 8वीं 6वीं 10वीं फेल है, और ऐसे लोग मैं संभाल रहा हूँ 5000 लोग। और 5000 लोग मैं क्यों संभाल रहा हूँ कि ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं है। मैं पढ़े लिखे लोगों का आदर करता हूँ, इज्जत करता हूँ, मगर पढ़े लिखे लोगों से अनपढ़ लोग संभालने के लिए बहुत ईजी होते हैं, आसान होते हैं। पढ़े लिखे लोगों के बहुत सारे क्वेश्चन होते, व्हाट इज दैट एंड दिस इज व्हाट। जो पढ़े लिखे नहीं होते वो ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं पूछते। अपने कस्टमर केयर, अपने कस्टमर सेटिस्फैक्शन देने के लिए धूप हो, बारिश हो, सर्दी हो, कभी अम्ब्रेला नहीं मांगेंगे, स्वेटर नहीं पूछेंगे, रेनकोट नहीं मांगेंगे, सुबह से शाम तक दौड़ते रहते हैं। बम्बई में टोटल 70 लोकल स्टेशन है। वेस्टर्न रेलवे रूट में युवराज टू चर्चगेट हो, सेंट्रल रेलवे रूट में कल्याण टू सीएसटी हो, हार्बर रूट में नई बम्बई से ओल्ड बम्बई हो, तीनों रूट में 70 स्टेशन में हम 5000 डब्बे वाले 2,00,000 कस्टमर के डब्बे घर से कलेक्ट करते हैं। और डेस्टिनेशन आपका 70 स्टेशन में कहाँ भी हो, हर एक का लंच टाइम तो 12:30 का होता है। लंच टाइम 12:30 का ऑल ओवर इंडिया में, ऑल ओवर बम्बई में भी इतना टाइम होता है। और वही 12:30 का लंच टाइम कवर करने के लिए हम लोग धूप हो, बारिश हो, सर्दी हो, बम्बई में दौड़ती हुई बम्बई के साथ दौड़ते हैं। और डब्बा डिलीवरी का काम इतना बढ़िया ढंग से करें। और बम्बई की जो आपको लेंथ है रेलवे रूट की लंबाई, चर्चगेट टू विरार टू चर्चगेट 60-70 किलोमीटर दूरी पे है, कल्याण टू सीएसटी 60-70 किलोमीटर दूरी पे है। बम्बई में हमारे कस्टमर उपनगर में रहते हैं और नॉर्थ बॉम्बे में सर्विस जॉब, साउथ बॉम्बे में सर्विस जॉब करने के लिए जाते हैं। ऐसे 60-70 किलोमीटर हम डब्बा कलेक्ट करके घरों से 12:30 के लिए लंच का डब्बा डिलीवरी करते हैं। और वापस 1:30 के बाद बैक टू होम शाम को 6 बजे रिटर्न डब्बे शाम को घर में देते हैं। यानी 4,00,000 टिपिंग का ट्रांजेक्शन हम लोग रोज करते हैं। टाइम टेकन 3 आवर्स। घर में बनाया हुआ खाना 3 आवर्स में फ्रेश ही होता है, इसलिए सुबह हम 9 बजे 9:30 बजे डब्बा कलेक्ट करने के लिए शुरुआत करते हैं। और आपका 70 स्टेशन में कहाँ भी डेस्टिनेशन हो वहाँ 12:30 के पहले डिलीवरी करते हैं। और 3 आवर्स में खाना फ्रेश ही होता है। और जो करते हैं घर वाले से प्यार, क्यों करेंगे डब्बे वाले से इनकार? जो अपनी घर वाली होती है वो तन मन लगन से बनाकर देती है। कल क्या दिया था आज क्या देना चाहिए, क्या खाने से अपना घर वाला बंदा खुश रहेगा, अच्छा जॉब करेगा, अच्छी सर्विस करेगा, अच्छी बिजनेस करेगा, वो घर वाली सोचती है। और हम डब्बे वाले लो कॉस्ट रिलायबल सर्विस देने के लिए बढ़िया ढंग से सतर्क रहते हैं। और इसलिए हम इतना बढ़िया हमारा बिजनेस बम्बई में चल रहा है। नेक्स्ट, 26 जनवरी 2010 इंडिया गेट दिल्ली में हम लोग गए थे। 26 जनवरी इंडिया गेट के सामने हर एक स्टेट का चित्र बनाया जाता है। महाराष्ट्र का अलग होता है, गुजरात का अलग होता है, पंजाब का अलग होता है। और ऐसे 2010 में 26 जनवरी हम लोग बम्बई से 20 डब्बा वालास की टीम, हम लोग पूरा गवर्नमेंट, महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने खर्चा किया था कि डब्बा वाला सिस्टम क्या है। पूरे वर्ल्ड के लोग वो सेमिनार देखने के लिए इंडिया गेट के सामने दिल्ली में आते हैं।
और वहाँ हमारा डब्बा वाला का एक चित्ररथ बनाया गया था, महाराष्ट्र स्टेट ने पूरा खर्च किया था गवर्नमेंट ने, और हम लोग चित्र डब्बा वाला सिस्टम क्या दिखाने के लिए हम लोग दिल्ली में गए, पूरे इंडिया के लोग बाहर के लोग देखने आते सेमिनार, और हर एक स्टेट का अलग अलग चित्ररथ होता है, मगर हमारा चित्ररथ एक पीछे एक के पीछे चल रहा था। जितने भी इंडिया के टोटल स्टेट्स है, टोटल स्टेट में से भारत देश में से महाराष्ट्र स्टेट को फर्स्ट प्राइज देने का सौभाग्य 26 जनवरी 2010 में बम्बई डब्बा वाला के माध्यम से हम लोग ने दिया था। नेक्स्ट कीजिए। ये ऑर्गेनाइज स्ट्रक्चर है, ऐसे तो ऑर्गेनाइज स्ट्रक्चर सभी ऑर्गेनाइजेशन से सेम होते हैं, जैसे कि प्रेसिडेंट है, वाइस प्रेसिडेंट है, जनरल सेक्रेटरी, ट्रेजरर है, डायरेक्टर्स है। नीचे जो दो पॉइंट है वो हमारे अलग है, डब्बा अलग है। हमारे टोटल 5000 मेंबर्स है बम्बे में, और 5000 मेंबर्स के 800 टीम लड़ रहे मुकादमे में ग्रुप से, हर एक ग्रुप कॉम्पिटिशन में लड़ते, जैसे कि IPL क्रिकेट का टीम वर्क हो रहा है, वो कंपटीशन में लड़ते हैं अपने टीम के लिए, अपने इनकम सोर्स के लिए, अपने कस्टमर केयर के लिए। ऐसे हमारे 800 टीम में हम कंपटीशन में लड़ते हैं मॉर्निंग और इवनिंग में। ऐसे 800 टीम के जो मुकादम ग्रुप लीडर है, उन सर नहीं कहते, बॉस नहीं कहते, कैप्टन नहीं कहते, उनको मुकादम कहते हैं। और मुकादम का मीनिंग एकदम ईजी है, मुख ने बिना बोलने वाला, दे मैंने दसे से काम करके लेने वाला, जो बातें कम काम करवा लेते अपने ग्रुप से टीम से, ऐसे टीम लीडर को हम मुकादम कहते। ऐसे मुकादम 800 टीम को 800 मुकादम अपने मैनेज करते, हैंडल करते, और अपने बढ़िया ढंग से नेटवर्क करते। मिडल में आया मुंबई, जो धीरूभाई अंबानी का BKC में कॉन्वेंट स्कूल है, नीता अंबानी ने मुझे गैदरिंग प्रोग्राम में बुलाया था कि डब्बा वाला सिस्टम हमारे गैदरिंग प्रोग्राम स्टूडेंट को दिखाना है, डब्बा वाला कैसे सिस्टम होती है। वो BKC बड़े कॉन्वेंट स्कूल में बड़े बड़े क्रिकेटर, एक्टर, डायरेक्टर के लड़के पढ़ते हैं, और वहाँ उन्हें नीता अंबानी ने बुलाकर डब्बा वाला सिस्टम मैंने एनुअल डे के दिन गैदरिंग प्रोग्राम में डब्बा वाला कैसा सिस्टम चलाते हैं वो दिखाने का प्रयास स्टूडेंट के माध्यम से किया था। उन्होंने मुझे सम्मानित किया था। ये मैं ज्यूरिश सिटी में गया था, ज्यूरिश में ऑल इंडिया स्विट्जरलैंड मैनेजमेंट एसोसिएशन ने मुझे वर्ल्ड के 16 स्पीकर हुआ स्पीच देने के लिए लेके गए थे। KG सोमाया मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट के दो डायरेक्टर मेरे साथ थे, और ज्यूरिश सिटी में स्विट्जरलैंड में मैं टॉप ऑफ यूरोप पे वर्ल्ड 16 स्पीकर में मेरा स्पीच था। वहाँ तो एक लैंग्वेज में बोलते हो तो 7 लैंग्वेज में ऑटोमेटिक ट्रांसलेट होता है, जर्मन अलग होता है, इंग्लिश अलग होता है, इटालियन अलग होता है ऐसे। और वहाँ हार्वर्ड बिजनेस स्कूल के एक प्रोफेसर थे मेरे सामने, और मैं मुंबई डब्बावाला का प्रतिनिधि था, क्योंकि हार्वर्ड बिजनेस स्कूल में 100% टेक्नोलॉजी यूज़ करते हैं, तो भी 100% एक्यूरेसी वो पढ़ा नहीं पाते अपने स्टूडेंट को, और डब्बा वाला 0% टेक्नोलॉजी यूज करके भी अपने बिजनेस में 100% एक्यूरेसी कैसे लाते वो दिखाने का प्रयास पूरे टॉप 16 स्पीकर में ज्यूरिश सिटी में मुझे लेकर गए थे। नेक्स्ट, वर्किंग ऑफ नूतन मुंबई टिफिन बॉक्स सप्लायर एसोसिएशन, एरर एट वनिंग 16 मिलियन ट्रांजेक्शन। मैंने तो पहले बोल दिया कि डब्बे वाले पढ़े लिखे नहीं, अनपढ़ थम्सअप है, आप अगर कभी बम्बई में आएंगे और डब्बे वाले से मिलेंगे, अरे डब्बा वाला भाइयों, और उनको क्वेश्चन पूछेंगे इंग्लिश में, अरे डब्बा वाला भाइयों व्हाट इज एरर, डब्बा वाला भाई आपको इंग्लिश में जवाब देंगे, सर वी डोंट नो व्हाट इज एरर, बट समबडी सेज एरर इज हॉरर एंड डोंट लुक इन द मिरर, इतना ही मीनिंग वो जानते हैं, बाकी दुनियादारी वो सोचते नहीं है, उतना ही डेफिनेशन एरर के बारे में है, वो कभी गलती करते नहीं तो उसको डेफिनेशन सोचने की आदत ही नहीं होती है, बस इतना ही वो जवाब देंगे। सिक्स सिग्मा परफॉर्मेंस 99.999 कितने नाइन है वो कभी हम गिने काउंट भी किए और करेंगे भी नहीं, मगर सिक्स सिग्मा की बड़ी हकीकत है। BBC ने एक डॉक्यूमेंट्री बनाई थी 2000 में, वर्ल्ड लेवल BBC चैनल आए थे, TV चैनल्स वाले, उन्होंने डब्बे वाले के ऊपर एक डॉक्यूमेंट्रीज बनाई थी 1 आवर्स की, और एक फोर्स मैगजीन में आर्टिकल आया था 2000 में डब्बे वाले का नेटवर्क कैसा होता है, और अपने मैनेजमेंट गुरु शेके प्रहलाद पूरे वर्ल्ड में रिसर्च कर रहे थे सिक्स सिग्मा के बारे में, और उन्होंने कहा फोर्स मैगजीन का आर्टिकल पढ़ा होगा, BBC की डॉक्यूमेंट्री उन्होंने लंदन में जाके देखी है, और वहाँ से सीधे लौट आए इंडिया में, अपने राष्ट्रपति थे KR नारायणन सर, उनसे आके मिले कि डब्बे वाले का नेटवर्क सिक्स सिग्मा से भी बढ़िया हो रहा है, मगर बेचारे बड़े वाले बेचारे डब्बे वाले पढ़े लिखे नहीं, अनपढ़ वो कुछ रिकॉर्ड नहीं कर सकते, शूट नहीं कर सकते, इसका रिसर्च करना चाहिए, सर्वे करना चाहिए। और उन्होंने आई एम अहमदाबाद से दो मैनेजमेंट के स्टूडेंट, दिल्ली यूनिवर्सिटी दो मैनेजमेंट से 4 स्टूडेंट डब्बे वाले का रिसर्च करने के लिए 2000 में आए थे। 2000 में आए तो आए, बोले हम दिल्ली से आए,
दिल्ली से आया तो हर एक कोई भी दिल्ली से खबर आती है, हर एक स्टेट का सीएम भी डर सकता है कि उसकी कुर्सी दूसरे के पास चली जाती है कि मेरे पास रहती है, उसके चिंता लगी रहती है। हम तो ठहरे डब्बे वाले, क्योंकि पूरा डब्बे वाले का बिजनेस बम्बई की लाइफ लाइन लोकल ट्रेन के ऊपर डिपेंड है, और रेलवे मिनिस्ट्री जो दिल्ली से चलाई जाती है। हम लोग भी पहले एसोसिएशन वाले डर गए, अरे दिल्ली से कोई रेलवे मिनिस्ट्री से तो नहीं आया होगा, कोई पैसेंजर की कंप्लेंट तो नहीं गए दिल्ली में? नहीं नहीं, हम रेलवे मिनिस्ट्री से नहीं, हम दिल्ली से स्टूडेंट है, हमें रिसर्च करना है, सर्वे करना है। तो सर्वे क्या करेंगे, डब्बा का क्या सर्वे हो सकता है? डब्बे में क्या होता है, दाल होती है, चावल होता है, सब्जी होती है, चपाती होती है, जो हम खाते हुए आप खाते, उसका रिसर्च क्या करोगे? नहीं नहीं, आपका डब्बा वाले का नेटवर्क हमें देखना है, शूट करना है। मैंने बोला देखो आपके बस की बात नहीं, बहुत सारे विदेश से लोग आते हैं सर्वे करने के लिए, दो दो घंटा तीन तीन घंटा हमारे पीछे दौड़ते, 15-20 दिन होटल में रुकते तो भी पूरा शूटिंग नहीं कर पाते हो, क्योंकि डब्बे वाले साइकिल पे डब्बा कलेक्ट करने के लिए घर से निकलते। अगर आप सर्वे करना चाहते तो आप कैसे शूट करेंगे? आप बोले हम ऑटो से जाएंगे, कार से जाएंगे, बाइसिकल अपना मोटरसाइकिल से जाएंगे। अरे मैंने बोला साइकिल पे हमारे डब्बे वाला, हर डब्बे वालों को 40 डब्बे का रूट दिया जाता है, 9 से 10 बजे उसको 40 घरों के डब्बे कलेक्ट करके जो भी नज़ीक का रेलवे स्टेशन होता है वहाँ उनको 40 डब्बे लेके जाने के लिए रूट दिया गया था। वो कैसे आप उसके पीछे सर्वे करेंगे, शूट करेंगे? बोले हम जाएंगे। बोले अरे हमारे डब्बे वाले साइकिल इसलिए नो एंट्री में घुस सकते, सिग्नल तोड़ सकते, आप एक सिग्नल पर ऑटो जाएगा तो डब्बा वाला हमारे 3 सिग्नल पार करके आगे चले जाते। कभी कभी डब्बा वाला एक सोसाइटी में साइकिल पार्क करते सिक्योरिटी के पास, दूसरे सोसाइटी में जाने के लिए टाइम नहीं होता, उसके बाद 10:15 बजे स्टेशन में डब्बे लेके जाने होते, वो डाई वॉल कंपाउंड के डाई के ऊपर से डाई मार के जाते, कोई डब्बा वाला ए विंग से ऊपर जाते, टेरेसरा के डी विंग से नीचे डब्बा लेके आते, आप कैसे उसकी शूट कर सकते? बोले नहीं नहीं कुछ भी करो, तो मैंने एक आइडिया लगाई। मैंने बोला देखो आपके लिए अगर कोई शूट करना है तो मैं सीनियर सिटीजन वाला डब्बा देता हूँ जो उसको, मगर उसको एक डिसिप्लिन में रहना पड़ेगा आपको, उसके पास जो 20-25 डब्बे होंगे वो 10 बजे के पहले स्टेशन में लेके आने होते हैं, क्योंकि उसके पास जो डब्बे उसके सप्लाई चेन में अगर टाइम पे नहीं आएंगे तो पूरे डब्बे भूखे रह जाएंगे। इसलिए जहाँ तक शूटिंग खत्म होती है वहाँ दूसरे दिन नेक्स्ट डे की शूटिंग शुरू करो। ऐसे 20-15 दिन वो डब्बे वाले की शूट करके अंधेरे ऑफिस में आए, बड़े हम खुश हुए। उन्होंने 2-3 सीढ़ी बनाई थी, प्रोजेक्ट बनाकर लाए थे और बोले खुश। और बम्बई में एक सिस्टम होती है, जो भी अपने बिजनेस में किटकिट करते हैं अपनों को टाइम बर्बाद करते, कटिंग चाय पिलाने की सिस्टम है, हमारे डब्बे वाले एसोसिएशन द्वारा 4 स्टूडेंट को हमने कटिंग पिला दी। बोले चले जाए, बहुत हमें टेंशन दिया, 15-20 दिन हमारा टाइम बर्बाद किया, वो बेचारे चले गए। एक महीने के बाद फिर से वो उनका फ़ोन आया, हमारे डब्बे वाले के पास पे सेल फोन भी था नहीं, 2000 की बात है, लैंडलाइन पे 2 ग्रैंड रोड अंधेरी दादर में हमारे ऑफिस से उन्होंने लैंडलाइन पे फोन आया, अरे डब्बे वाले भाइयों हम वापस आए दिल्ली से, आपको एक गिफ्ट देना चाहते, सरप्राइज देना चाहते, हम एयरपोर्ट के बगल में अतिथि होटल में रुके हुए, हमको वापस शाम को जाना है, मेरे साथ जो सेंट्रल वेस्टर्न हार्बर के जो मुकादमे टीम लीडर है वो बैठे थे। अरे किसका फोन था? मैंने बोला हेमंत और अविनाश, जो 4 स्टूडेंट लास्ट महीने में आए थे शूट करके गए दिल्ली में, उनमें से 2 स्टूडेंट आए हैं डब्बे वाले के लिए, बड़ा सरप्राइज देना चाहते, गिफ्ट देना चाहते। अतिथि होटल में विरले पार्ले का मुकादम, विरले पार्ला स्टेशन से मैं 10 मिनट में बाइक से या तो साइकिल से या तो ऑटो से जाऊंगा अतिथि होटल में, वहाँ जो भी गिफ्ट दिया वो आपको कल बता दूंगा। नहीं नहीं बड़ा, इतना बड़ा गिफ्ट दिल्ली से आया है, हम अकेले आपके ऊपर भरोसा करना नहीं चाहते, हम भी देखना चाहते इतना बड़ा गिफ्ट होगा तो। मैंने मुझे कुछ ऐतराज नहीं है, चलो सेंट्रल वेस्टर्न हार्बर रेलवे रूट के 16 डब्बा वाले मेरे साथ आए। बोले हम डब्बे वाले रोज लोकल ट्रेन से सफ़र करते हैं, मगर दिल्ली का सरप्राइज गिफ्ट पाने के लिए उस दिन बोले नहीं, हम दिल्ली से इतना गिफ्ट बड़ा आया होगा, आज ट्रेन से नहीं सफ़र करेंगे, आज टैक्सी से जाएंगे। हम 16 पर्सन 4 टैक्सी करके नाना चौक से अतिथि होटल गए, वहाँ रिसेप्शन में हेमंत और अविनाश बैठे थे, उनको हमने कटिंग चाय पिलाई थी, उन्होंने डब्बे वाले के लिए रिसेप्शन में 16 5-स्टार होटल की चाय की अरेंजमेंट करके रखी थी, और मैं ऐसा ही बैठा था, मेरे हाथ में उन्होंने सर्टिफिकेट दिया। मेरे साथ जो 15 बंदे आए थे इतने खुश थे, इतनी बातें कर रहे थे आते टाइम, इतनी बड़ी बड़ी बातें, खुश हुए थे कि इतना बड़ा गिफ्ट होगा, इतना बड़ा सरप्राइज होगा, ऐसे करेंगे वैसे करेंगे सोच रहे थे। जब मैं होटल में चाय पी रहा था, मेरे हाथ में उन्होंने एक सर्टिफिकेट, मैं पढ़ रहा था नूतन मुंबई टिफिन बॉक्स सप्लायर एसोसिएशन 6 सिग्मा ऐसा कुछ सर्टिफिकेट मैं पढ़ रहा था, मेरे साथ जो 15 मेंबर आए थे एकदम नर्वस हो गए, कोई बात करने के लिए तैयार नहीं की। मैं बोला अभी तक इतने फ्रेश मूड में थे, अभी क्या हुआ? अरे बोले यार क्या बोलेंगे यार, एक कागज के टुकड़े के लिए अपना 4 टैक्सी का पैसा बर्बाद हो चुका है। मैं बोला आपको क्या लगा था कैसा सरप्राइज होना चाहिए था?
वो बोले हमको लगा, हमको ऐसा सोच में आया था कि सिक्स सिग्मा अगर गोल्ड का होता है, थोड़ा थोड़ा बंटवारा करके अपने परिवार के लिए खुशियाँ मनाने के लिए लेके जाते थे, यानी मांगे न मिले भीख न मांगे मिले मोती के भी होती स्थिति, ऐसी स्थिति हमारे डब्बे वाले की। क्वालिटी सर्टिफिकेट क्या होता है, आयुष सर्टिफिकेट, उसके बारे में कुछ आइडिया नहीं है, बस कस्टमर केयर एंड कस्टमर सेटिस्फेक्शन देने के लिए सुबह से शाम तक हम दौड़ते रहते। जैसे कि हारने के नाभि में कस्तूरी होती है, उसको खुद को पता नहीं उसके खुद के पास क्या होता है, वो धूप हो बारिश हो सर्दी हो वो दौड़ती रहती है, दौड़ती। ऐसा डब्बे वाले का हमारा नेटवर्क है, कस्टमर केयर एंड कस्टमर सेटिस्फेक्शन देने के लिए सुबह से शाम तक दौड़ते रहते, ऐसा हमारा नेटवर्क बढ़िया ढंग से चल रहा है। टेक्नोलॉजी बैकअप में टेक्नोलॉजी अच्छी है, मगर पढ़े लिखे लोगों के लिए अच्छी है। राजीव गांधी जी ने 84-85 में टेक्नोलॉजी इंडिया आई, टेक्नोलॉजी की वजह से पूरा वर्ल्ड एक दूसरे से नजदीक आ चुका है, मगर इंसान एक दूसरे से दूर जाने लगे। बस हमारे डब्बे वाले ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं, हम अपने माइंड को टेक्नोलॉजी का सुपर माइंड की वजह से टेक्नोलॉजी का संशोधन हो चुका है, अपने माइंड को हम कंप्यूटर समझते हैं। धूप हो बारिश हो सर्दी हो कभी फेल होना नहीं चाहिए, 400,000 टिपिंग का ट्रांजेक्शन करना है वो अपना कंप्यूटर अपने माइंड को समझने लगे, शेख भाई का डब्बा शेख भाई को जाना चाहिए, जैन भाई का डब्बा जैन भाई को जाना चाहिए, वो सब डब्बे वाले हमने अपने माइंड को कंप्यूटर समझते और वो कंप्यूटर को सेफ रखने के लिए सब डब्बे वाले ऐसे कंप्यूटर को ये टोपी पहनते हैं, हमारा कंप्यूटर कवर है ये टोपी पहन के हम लोग काम करते हैं। तो वेज पर्सन का डब्बा वेज पर्सन को जाना चाहिए, नॉनवेज पर्सन का डब्बा नॉनवेज को जाना चाहिए, कभी मिक्स नहीं होना चाहिए, इसलिए सब डब्बे वाले ऑन ड्यूटी टोपी पहनते हैं। जो डब्बा वाला ऑन ड्यूटी टोपी नहीं पहनेंगे उसको हम लोग 50 रुपीज़ फाइन करते हैं। हम 1890 से बम्बई में टोपी पहन के डब्बे की डिलीवरी आज भी कर रहे हैं, मगर आजकल हमारी टोपी दिल्ली तक पहुंच गई है। आम आदमी के अरविंद केजरीवाल सर ने अन्ना हजारे को लेकर जाके दिल्ली में आम आदमी पार्टी खोलने के टाइम टोपी हमारे दिल्ली तक पहुंच चुकी है, मगर हमारे डब्बे वाले 1890 से बम्बई में टोपी पहनते हैं। टोपी पहनने से हमारा बिजनेस बढ़ रहा है। जो डब्बा ऑन ड्यूटी टोपी नहीं पहने उसको 50 रुपीज़ फाइन क्यों करते हैं? समझो कि हमारे कस्टमर विरार में रहते, कल्याण में रहते, डोंबिवली में रहते, अर्ली मॉर्निंग 5:30-6 बजे घर छोड़ेंगे तो ही डेस्टिनेशन अपने पॉइंट पे 10:30 को ऑफिस में जा सकते हैं। इतने अर्ली मॉर्निंग अपनी घर वाली तो खाना बना नहीं सकती है, वो बेचारे एक जॉब में लग जाते, नए कस्टमर होते 6-7 महीना होटल में खाते, वही टाइप की चपाती, वही टाइप की दाल, वही टाइप की राइस, वही टाइप की सब्जी कितने दिन खाएंगे? जहाँ आपको 20-25 साल बिजनेस करना है, सर्विस करनी है, जॉब करना है, वही टाइप के होटल्स, वही टाइप के खाना, वही टाइप के फास्ट फूड कितने दिन आप खा सकते हैं वही एरिया में? आप तो ऐसे नहीं कि दादर से होकर चर्च गेट तक खाना खाने के लिए छुट्टी रिसेस मिलेगी आपको, टाइम लंच टाइम मिलने के लिए कहाँ से भी कहाँ खाने के लिए जा सकते हैं? वो साफ थक जाते हैं 6 महीने में और अपने गृहिणी को बोलते देखो मैं एक दुकान से टिफिन लेके आया हूँ, मेरा कल से खाना घर से बना के रखो, मैं खा के होटल का खाना खा के थक गया हूँ, बीमार होने जा रहा हूँ, मुझे ज़्यादा शक्ति नहीं, मैं नाराज है, आप कल से डब्बा भर के रखो। बोले को डब्बा कौन लेके जा, आप उसकी फिक्र मत करो, खाली डब्बा बना के भर के रखो, मैं कब अरेंजमेंट कर चुका हूँ। वो बेचारा अर्ली मॉर्निंग 6 बजे घर छोड़ते हैं, बाहर जाते हैं, सोसाइटी के सिक्योरिटी को वॉचमैन को बोलते देखो भाई अपने सोसाइटी में 9:30-9 बजे एक डब्बा वाला साइकिल लेके टोपी पहन के आएगा, उसको बोलो डी विंग में 17 नंबर में मैं रहता हूँ, उसको बोलो नरीमन पॉइंट में डी विंग में 17 नंबर से डब्बा लेके जाना है। वो बस अपने चले जाते हैं ड्यूटी पे सुबह 6 बजे, डब्बा वाला बेचारा 9:30-9 बजे टोपी पहन के साइकिल लेके उस सोसाइटी के गेट में अंदर एंट्री कर रहा था, वॉचमैन टोपी की वजह से उसको तुरंत पहचान लेते, अरे रुको रुको डब्बा वाला सुनिए जरा एक बात है, डब्बा वाला बेचारा टोपी पहनने से पहचान लेने से वजह से वो रुक जाते, देखो भाई आज सुबह एक बॉस आए थे अपने सवालिनी के, वो डी विंग में 17 नंबर में रहते, उनका डब्बा नरविंद पॉइंट में लेके जा, डब्बा वाला बेचारा खुश होता है, चलो एक कस्टमर बढ़ने से उसका 1000 रुपीज़ इनकम सोर्स बढ़ने वाला है, वो पहले बाकी सोसाइटी के डब्बे छोड़ के पहले डी विंग में 17 नंबर में जाते, मैडम से डब्बा कलेक्ट करते, ऑफिस का एड्रेस लेते, अरे ना टोपी पहनने से उसको नया कस्टमर मिला, टोपी पहनो कस्टमर बढ़ाओ, एयर का खर्चा बचाओ, टीवी में रेडियो न्यूज़पेपर में हर देने की जरूरत नहीं है, टोपी पहनने से उसको ऑटोमेटिकली कस्टमर मिलते हैं, इसलिए टोपी पहनने से उसको कस्टमर को नए कस्टमर मिलने में मदद होती है। कॉस्ट ऑफ सर्विस डिलीवरी चार्जेस हमारे स्पेस वेट डिस्टेंस के ऊपर अलग अलग होते हैं, 800 होते, 1000 होते, 1200 होते, ऐसे अलग अलग स्पेस वेट डिस्टेंस के कस्टमर की डिलीवरी चार्जेस पर मंथ हम लेते हैं। टोटल 5000 डब्बा वाला का टर्नओवर 50-55 करोड़ तक पहुंच चुका है। नो स्ट्राइक रिकॉर्ड इच बने शेयर होल्डर, आज तक हमने कभी स्ट्राइक किया ना, करेंगे भी नहीं। मैं जब ओल्ड एसएससी 74 में पास करके मेरे गांव में से बम्बे में कॉलेज पढ़ने के लिए गया था, 74 की बात है, मेरे पिताजी 1930 से पिले पार्ला स्टेशन में बिजनेस कर रहे थे डब्बे का,
मैं 74 में पार्ला कॉलेज में एडमिशन लेने गया था। मेरे पिताजी का बिजनेस करने में मैं भी मदद करने शुरुआत की। तो 74 में साउथ से जॉर्ज फर्नांडिस सर आए बम्बई में, उन्होंने जितने भी लाइफ बम्बई की लाइफ लाइन लोकल ट्रेन है सब कर्मचारियों की यूनियन बनाई। उन्होंने पूरे रेलवे के टीसी हो, कर्मचारी हो, ड्राइवर हो, सबकी उन्होंने यूनियन बनाई और 22 दिन बम्बई की लाइफलाइन लोकल ट्रेन स्ट्राइक करके बंद रखी थी। और 22 दिन 8 अप्रैल से 30 अप्रैल 1974 मुझे याद है, 22 दिन बम्बई की लाइफलाइन बंद रखी थी। और हम तो ज़्यादा से ज़्यादा हमारे तो डब्बे के डिपेंड पूरे लोकल ट्रेन के ऊपर डिपेंड है। विराट टू चर्चगेट हो, कल्याण टू श्रेष्ठ हो, 60-70 किलोमीटर लोकल ट्रेन नहीं होगी तो कैसे डब्बे डिलीवरी लेके जाएंगे। हमारे कस्टमर बेचारे बस से, ट्रक से, बाइक से जाते थे। मगर पार्ला से हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा बीके से तक जाएंगे, MIDC अंधेरी जाएंगे, वर्सोवा जाएंगे, 10-15 किलोमीटर हम साइकिल पे डब्बे डिलीवरी लेके जा सकते हैं। मगर विराट टू चर्चगेट, कल्याण टू श्रेष्ठ कैसे लेके जाएंगे। और दूसरी एक बम्बई में घटना घटी थी कि बम्बई में टोटल 64 कॉटन मिल थी लालबाग परेल एरिया में। आदरणीय डॉक्टर दत्ता सामंत 64 कॉटन मिल के यूनियन लीडर बने और 84 से उन्होंने बम्बई के 64 मिल का स्ट्राइक करके रखा है। हमारे हजारों कस्टमर बेरोजगार बन चुके हैं। 500 डब्बे वाले लालबाग परेल एरिया में हमारे लंच के और डिनर के दोनों शिफ्ट में डब्बे का डिलीवरी करते थे। हमारे कस्टमर भी बेरोजगार बन गए और हमारे 500 डब्बे वाले घरदार बेच के गाँव चले गए थे। इसलिए महेश मांजरेकर सर ने सिटी ऑफ गोल्ड फिल्म बनाई थी। स्ट्राइक करने से क्या मिल मजदूरों की हालत बन चुकी है, उसके लिए उन्होंने ओपनिंग शो में हमें भी निमंत्रित किया था और एक डब्बे वाला स्ट्राइक होने से कैसे हालत होती है उन्होंने दिखाने का प्रयास किया था लालबाग परेल हिंदी में और इंग्लिश में सिटी ऑफ गोल्ड ऐसी फिल्म बनाई थी। और आज तक वो मिल स्ट्राइक पे है, मगर देखो भगवान के दरबार में देर है मगर अंधेर नहीं है। हम लोग 10 साल जरा रुके थे, शांति से बैठे, श्रद्धा और सबरी के साथ रुके थे और जिस जगह मिल थी वह मिल के जगह अभी मॉल बन चुके हैं लालबाग परेल में। और अभी IT पार्क आ गया लालबाग परेल, फिर से हमारा 10 साल के बाद बिजनेस पूर्व शुरू हुआ। स्ट्राइक मीन्स सुसाइड समझते। आपको जिंदगी भगवान ने 100 साल उम्र दी चुकी है, 20-25 साल पढ़ने में जाते हैं, 15-20 साल बुढ़ापे में चले जाते हैं, बाकी 15-20 साल को आपको जॉब 100 साल तो उम्र अभी रही नहीं, 60-70 साल तक भगवान ने अभी रखी है। इंसान तो 100 साल तो अभी जी नहीं पाते हैं, 60-70 साल में 20-25 साल ऐसे गुजर जाएंगे तो क्या स्ट्राइक कर से क्या मिलेंगे आपको। अगर बोर हो जाते हो तो गांव में जाइए, आराम करो, फ्रेश होके फिर से काम में जुड़ जाओ, मगर स्ट्राइक के लिए किसको बहकाना नहीं चाहिए। इंसान को भगवान एक ही बार रोजी रोटी देते, 15-20 साल जॉब करो, बिजनेस करो, सर्विस करो और अपनी ज़िंदगी बना लो। सब स्ट्राइक मीन सुसाइड समझते, इसलिए हम स्ट्राइक करने के लिए किसको बहकाते नहीं है। और तब से हम लोग सबक सीखे, तब तक 84 तक डब्बे वाले नौकर मालिक सिस्टम पे बेस पे बिजनेस करते थे, मगर जब से यूनियन का फेड़ा है, स्ट्राइक होने लगा तो हम सब डब्बे वाला बिजनेस कोऑपरेटिव बिजनेस बना के रखा। सब डब्बे वाला हमने मीटिंग रखी, 800 मुकादम ने उस सब डब्बे वालों को बुलाया, आपको अगर वर्किंग पार्टनर बनना है, शेयर होल्डर बनना है तो वर्ल्ड मुकादम वर्ल्ड मालिक को आप अगर 40,000 रुपीज बिजनेस खरीद के 40,000 इन्वेस्ट इंस्टॉलमेंट द्वारा दे दे तो आप वर्किंग पार्टनर बन सकते, शेयर होल्डर बन सकते। और ऐसा डब्बा वाला बिजनेस रोड चाप नहीं है, बेचा भी जा सकता है, खरीदा भी जा सकता है। ऐसे सिस्टम पे हम लोग सब डब्बे वाला भी वर्किंग पार्टनर बन चुके हैं। जो भी प्रॉफिट होता है सब शेयर कर, हमारे एसोसिएशन NGO जैसी कार्य करती है, ना उनको सैलरी देती है ना उनसे पैसे कलेक्ट करती है। जो डब्बा वाला का जो टीम होती है 25% की, वो आपस में सब कैलकुलेशन करते हैं, सब कलेक्शन करते हैं, 10 तारीख तक एक्सपेंडिचर माइनस हो जो भी बचते प्रॉफिट शेयरिंग करके आपस में 20 रुपीज पर मंथ चंदा खाली एसोसिएशन को डोनेशन देना है। दिवाली बोनस 1 मंथ एक्स्ट्रा पेमेंट फ्रॉम कस्टमर, दिवाली बिग इंडिया का बिग फेस्टिवल होने के कारण सब लोग दिवाली बोनस लेते हैं। हम भी हमारे एसोसिएशन द्वारा कस्टमर को रिक्वेस्ट करते हैं, बेचारा डब्बा वाला 1 साल से आपके घर से डब्बा डिलीवरी कर रहा है, उनको भी दिवाली में बोनस मिलना चाहिए, तो हम एक एक्स्ट्रा पेमेंट दिवाली के महीने में कस्टमर से दिवाली बोनस के स्वरूप में लेते हैं। नेक्स्ट अप्रोच डिसिप्लिन, नो अल्कोहल ड्रिंकिंग ड्यूरिंग बिजनेस आवर्स, काम करते समय कोई नशीली चीज सेवन करना सख्त मनाए, कोई ऐसे बंदा हरकत करेंगे उसको 1,000 रुपीज फाइन करते। ड्यूटी छोड़ के आप कुछ भी करो मगर ऑन ड्यूटी घर कस्टमर के घर में जाना है, कस्टमर के ऑफिस में जाना है, रेलवे में जाना है, साइकिल चलाना है रोड पे, और इसलिए कोई ऐसी हरकत करे उसको 1,000 रुपीज फाइन कर दे। वेयरिंग व्हाइट कैप ड्यूरिंग बिजनेस आवर, टोपी के बारे में मैं तो बोल दिया, टोपी पहनना कंपलसरी है, जो भी डब्बा वाला टोपी नहीं पहनेंगे उसको 50 रुपीज फाइन कर दे।
अरे आइडेंटिटी कार्ड साथ रखना जरूरी है क्योंकि बम्बई असुरक्षित होने के कारण बहुत सारे अटैक होते हैं, बॉम्ब ब्लास्ट होते हैं, बम्बई में सिक्योरिटी चेकिंग बढ़ चुकी है, तो टाइम बर्बाद नहीं होने के लिए 10-20 की ट्रेन पकड़ने के लिए आइडेंटिटी कार्ड साथ रखना। आइडेंटिटी कार्ड साथ रखने से उसका टाइम बर्बाद नहीं होता है, टाइम पे वो डब्बा लेके आते हैं, टाइम पे डिलीवरी होती है। जो डब्बा वाला आइडेंटिटी कार्ड साथ नहीं रखेंगे उसको भी हम लोग 50 रुपीज़ फाइन करते हैं। नो लीव विदाउट प्रायर नोटिस, आगाह सूचना दिए बगैर कोई बंदा एब्सेंट नहीं रह सकता है। जैसे क्रिकेट टीम में सब्स्टिट्यूट सिस्टम है, ऐसे हमारे टीम में भी सब्स्टिट्यूट सिस्टम हमने रखी। अगर मेरे टीम में 25% है, हम लोग 5% सब्स्टिट्यूट रखते हैं। 20% रोज डब्बा कलेक्ट करने के लिए रूट बनाया हुआ है, 5% एक्स्ट्रा साइकिल एक्स्ट्रा सेल फोन लेके प्लेटफॉर्म पे रुकते हैं, किसका एक्सीडेंट होता है, किसको प्रॉब्लम होता है, किसकी साइकिल पंक्चर होती है, किसका नए कस्टमर को मिलना होता है, किसको कोडिंग करना है, एड्रेस देखना है, सब वो एक्स्ट्रा सब। आप एक ग्रुप में पहले देखो, इन्फॉर्मेशन दो सब्स्टिट्यूट को, टीम लीडर को अरेंज करो, आप छुट्टी जरूर ले सकते हैं। मगर विदाउट इन्फॉर्मेशन आप एबसेंट रहोगे, आपको 1000 रुपीज़ फाइन है, क्योंकि आप घर में बैठोगे झूठा बहाना करके, डॉक्टर के पास जाएंगे, मेडिकल सर्टिफिकेट लेके आएंगे, मुझे सीख लियो हमारे बिजनेस में अलाउड नहीं है। विदाउट इन्फॉर्मेशन कोई डब्बा वाला अचानक एब्सेंट रह जाएगा, 120 डब्बा का प्रॉब्लम खड़ा हो सकता है। उसको घर से रेसिडेंसी स्टेशन तक 40 डब्बे साइकिल पे लेके आने होते, वह 40 डब्बे वालों को 40 डब्बे देने के बाद दूसरे 40 डब्बे लेके एक स्टेशन से डेस्टिनेशन स्टेशन तक 40 डब्बे बाय ट्रेन लेके जाना है। वहाँ से 40 डब्बे की सॉर्टिंग करने के बाद दूसरा एक डिलीवरी रूट होता है लंच का, उसको 40 डब्बे की डिलीवरी करनी रूट पे देनी होती है। अगर विदाउट सप्लाई चेन में से एक भी सप्लाई चेन में से एक डब्बा वाला हट जाएगा तो 120 डब्बा का प्रॉब्लम खड़ा हो सकता है। आप डिसिप्लिन में रहो, मैनेज करो, टीम लीडर को अरेंज करो, आप छुट्टी जरूर ले सकते हैं। मगर झूठा बहाना करके घर में बैठेंगे तो आपको 1000 रुपीज़ फाइन भरना होता है। नेक्स्ट, आवर बिलीफ वर्क इज वर्शिप एंड ड्यूटी इज गॉड। काम करते समय जो डब्बे का वेट है, 40 डब्बे का वेट, 60-65 kg वो सर पे लेके जाना है, साइकिल पे लेके जाना है, ट्रेन में लोड अनलोड करना है, ये होनी चाहिए। यानी जो मैं कार्य कर रहा हूँ उसे मुझे परिवार भी चल रहा है, और जो सर्विंग फूड इज सर्विंग गॉड, ऐसी भावना मन में रखते कि मैं सेवाभावी कार्य कर रहा हूँ। दोनों का शक्ति और भक्ति के मिलन से इतना बढ़िया उसके माइंड में सोच होती है, इसलिए इतना बढ़िया हमारा काम चल रहा है। और डब्बा कलेक्ट करने के लिए हम साइकिल यूज़ करते हैं, डिलीवरी करने के लिए भी साइकिल यूज़ करते हैं। और साइकिल यूज़ करने से 0% फ्यूल है, इसलिए 0% पोल्यूशन है, 0% इन्वेस्टमेंट है, 0% मॉडर्न टेक्नोलॉजी है, 0% डिस्प्यूट्स है, और जो भी हमें 99.99% परफॉर्मेंस मिला है वो केवल डब्बे वाले के हार्डवर्क से नहीं मिला, उसका साइकिल का भी बड़ा योगदान है। और आजकल अच्छा हुआ है कि इंडिया गवर्नमेंट ने साइकिल खरीदने के लिए आरटीओ रजिस्ट्रेशन कंपलसरी किया नहीं है, साइकिल चलाने के लिए आरटीओ लाइसेंस कंपलसरी नहीं है। और बम्बई में इतनी परेशानी बढ़ चुकी है ट्रैफिक की वजह से, मेट्रो ट्रेन जब से शुरू हुए काम चल रहा है 10-15 साल से, हम लोग पूरे बम्बई वासी परेशान हो चुके हैं। इसलिए साइकिल इतना बढ़िया व्हीकल है, हम डबल कस्टमर तो सुबह 9 बजे निकल, 6 बजे निकल, तो 5 बजे निकल सकते हैं, मगर हम डब्बा का जो टाइमिंग दिया 9, 9:30, 10 बजे वही टाइम पे हम डब्बा कलेक्ट करने जा सकते हैं। वो तो अर्ली मॉर्निंग क्यों डेगी, तो हाथ में क्यों नहीं लेके जाएंगे हमारे कस्टमर टिफिन, इसलिए हमें टाइम पे जाना है। इसलिए लाइसेंस नहीं हम नो एंट्री में घुस सकते, लाइसेंस नहीं तो सिग्नल भी तोड़ सकते, लाइसेंस नहीं तो फुटपाथ पे साइकिल लेके जा सकते। और बम्बई की जो सिटी पुलिस हो, आरटीओ पुलिस हो, रेलवे पुलिस हो, मेयर नज़र से देखती है, क्यों, क्योंकि डब्बा वाला बेचारा हार्डवर्क कर रहा है, उसके साइकिल पे 40 डब्बे है, डब्बे में अनाज होता है, अनाज परब्रह्म है। मैं अगर डिसिप्लिन डब्बा वाला तोड़ने से उसकी साइकिल की हवा कम करूँ, या तो उसे डिसिप्लिन तोड़ने से उसको रिश्वत लूँ, उसका टाइम बर्बाद करूँ, बेचारे का टाइम बर्बाद हो जाएगा, सप्लाई चेन वाले डब्बे वाले सब 10:30 बजे निकल जाएंगे, ये बेचारा लेट हो जाएगा, उसके साइकिल पे 40 डब्बे, वो डब्बे अगर टाइम पे नहीं जाएंगे प्लेटफॉर्म पे तो 40 डब्बे ऐसे रह जाएंगे, शाम को भूखे कोई खा नहीं सकते, और अनाज पर ब्रह्म होता है, वो भी पुलिस वाला मन में सोचता है अगर मैं डिसिप्लिन तोड़ने से डब्बा वालों को टाइम बर्बाद करूँ तो 40 डब्बे शाम को कचरे में जाएंगे, अनाज कचरे में जाने से भगवान भी शायद मुझे छोड़ेगा नहीं, वो मेरे नज़र से सोचते हैं और डब्बे वालों को भी छोड़ देते हैं। ऐसे सब डिसिप्लिन के साथ हमें सब इश्यू हो। रेलवे पुलिस हम प्लेटफॉर्म पे जब जाते हैं साइकिल पे, बाहर साइकिल पार्किंग करते हैं, बकेट में 40 डब्बे लोड करके, कोई डब्बा वालों को फास्ट ट्रेन पकड़नी होती है, कोई डब्बा वालों को स्लो ट्रेन पकड़नी है, और पब्लिक को चलने के लिए पैर रखने के लिए जगह नहीं, फ्लाईओवर पे इतनी भीड़ है बम्बई में सुबह 10:30 बजे, तो हम जान हाथी लिए पे लेकिन लाइन क्रॉस करके जाते हैं।
मगर इतने डिसिप्लिन में लाइन क्रॉस करते, एक डब्बा वाला एक प्लेटफॉर्म पर रुकेगा, दूसरा डब्बा वाला दूसरे प्लेटफॉर्म पर रुकेगा, तीसरा डब्बा वाला बकेट लेके रेलवे क्रॉसिंग करेगा, रेलवे ट्रैक क्रॉसिंग करेगा, क्योंकि फ्लाईओवर जाने से इतना 5 फुट का बकेट 65 kg पब्लिक को चलने के लिए जगह नहीं, इतना बकेट लेके जाएंगे, स्लो ट्रेन फास्ट ट्रेन 2 नंबर पे स्लो ट्रेन होती है, 4 नंबर पे फास्ट ट्रेन होती है, तो हम डिसिप्लिन में 10-15 मिनट के रूल्स रेगुलेशन साइड में रखते। बेचारे पुलिस रेलवे पुलिस देखते कि डब्बे वाला जानबूझ कर तो नहीं कर रहा है, उनको मजबूरी से करना होता है, दूसरे विदाउट लगेज वाले डब्बे वाले के साथ लाइन क्रॉस करते पब्लिक, उनको पुलिस वाले पकड़ के लेके जाते बांद्रा कुर्ला, 1000 रुपीज फाइन करते, वो पुलिस वाले से झगड़ा करते, डब्बे वाले को क्यों छोड़ते, हमें क्यों पकड़ लेते, वो बेचारे झगड़ा करने के बजाय 10:15 से 10:30 बजे टी ब्रेक लेके बाजू में जाके बैठते। यानी इतना बढ़िया डिसिप्लिन नेटवर्क हमारा डब्बे का सिस्टम बना है, और ऐसा हमारा इतना जो 100% कस्टमर सेटिस्फेक्शन मिला है, और बम्बई की लाइफ लाइन लोकल ट्रेन पूरे 16 कंट्री में पूरे इंडिया वर्ल्ड के जा चुका हूँ, मगर बम्बई की लाइफ लाइन जैसी कार रेलवे की सिस्टम नहीं है। विरार टू चर्चगेट हो, कल्याण टू सीएस टू, वेस्टर्न रेलवे है, सेंट्रल रेलवे, हार्बर रेलवे, 70 स्टेशन में हर 3-4 मिनट में एक लोकल ट्रेन दौड़ती है, फास्ट ट्रेन, स्लो ट्रेन है, हार्बर ट्रेन है, सेंट्रल ट्रेन है, वेस्टर्न ट्रेन है, आप कहाँ से भी कहा बम्बई में जाओ आप 1.5 घंटे के अंदर डेस्टिनेशन पहुँच सकते हैं, मगर आप व्हीकल से जाओगे, मैं पूना से नई बम्बई तक 2 आवर्स में पहुँचता हूँ, और नई बम्बई से ओल्ड बम्बई में जाने के लिए 2 आवर्स जाते हैं, वही 2.5 आवर्स भी जाते हैं, इतना ट्रैफिक है, इसलिए लाइफलाइन बम्बई की लोकल ट्रेन है। तीनों का कॉम्बिनेशन बिगड़ गया तो पूरा हमारी सप्लाई चेन फेल हो सकती है। जो भी हमें 6 सिग्मा मिला है वो डब्बे वाले हम 6 सिग्मा के लिए स्वीकार नहीं करना चाहते थे, उनमें से मेरी राय से 2 सिग्मा लोकल ट्रेन को जाना चाहिए था, 2 सिग्मा बाइसिकल को जाना चाहिए था, और सिर्फ 2 सिग्मा डब्बे वालों को टीम वर्क को मिलना चाहिए था, मगर करे क्या, लोकल ट्रेन और बम्बई की जो बाइसिकल है वो झगड़ा नहीं कर सकती, इसलिए पूरा 6 सिग्मा डब्बे वाले के नाम पे आ चुका है। नेक्स्ट केस स्टडी ऑफ नूतन मुंबई टिफिन बॉक्स सप्लायर एसोसिएशन, जो हर एक टीम में 25% की टीम होती है, मैंने बोल दिया 5% लगभग सब्स्टिट्यूट रखते हैं जो डिसिप्लिन में रहते हैं और जो केयर करते हैं अपने कस्टमर की। नेक्स्ट अवार्ड्स एंड फेलिसिटेशन, डॉक्यूमेंट्रीज मेड बाय बीबीसी, यूटीवी, एमटीवी, जीटीवी, A2Z TV, और जालौन डब्बे वाले के ऊपर डॉक्यूमेंट्री बना चुके हैं, अपने अपने कंट्री में लेके जाते हैं, और हमें भी कोई चिंता नहीं है, आप भी कल से बिजनेस करने आओगे तो मैं आपको जरूर लेके जा सकता हूँ, मगर कंपटीशन में हमें कोई लड़ने की ताकत नहीं, पूरी वर्ल्ड में नहीं है तो इंडिया में क्या होगी, डब्बा वाला सिस्टम ऐसी है, पूरे कोई बिजनेसमैन अपना सीक्रेट किसके सामने रखते नहीं है, मगर डब्बा वाला इतना हार्ड वर्क है, ये कि एरिया से डब्बे वाले जुन्नर से लेकर रायगढ़ तक जो डब्बा वाला का एरिया है, कोई बारामती का डब्बा वाला नहीं मिलेगा, कोई सातारा सांगली का नहीं मिलेगा, सब डब्बे वाले रायगढ़ से लेके जुन्नर तक, जो पहाड़ी एरिया सह्याद्री रेंज पे रहने वाले हार्ड वर्क करने की शक्ति भक्ति वो वही एरिया से हम डब्बे वाले, दूसरे कोई डब्बे का बिजनेस कर नहीं सकते, इसलिए इतना बढ़िया हमारा नेटवर्क हो रहा है। केस स्टडी ऑफ रिचर्ड हाईवे बिजनेस स्कूल ऑफ अंटोरिया, IFM बिजनेस स्कूल ऑफ बैंगलोर, IIM अहमदाबाद, ऐसे जितने भी इंडिया के ग्लोबल मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट है सभी जगह मुझे बुलाया जाता है, दिल्ली से लेके चेन्नई तक, अहमदाबाद से लेके गुवाहाटी कलकत्ता तक, से जितने भी IBS स्कूल हो, BMS हो, MMS हो, होटल मैनेजमेंट, सभी जगह मुझे लेके जाते, और मैं इतना सोचता हूँ अन्नदान करते करते विद्यादान की मौका मिल रहा है तो क्या मैं छोड़ना चाहूँ, जो मेरे पास हो आपको देना चाहिए, आपके पास हो मुझे लेना चाहिए, ज्ञान बांटने से बढ़ता है, इसलिए पूरे इंडिया में मैं जाता हूँ प्रेजेंटेशन देने के जा रहे, और बड़ी बड़ी कंपनियां तो मुझे पूरे वर्ल्ड में 16 कंट्री में लेके जाए, जैसे टाटा बिरला हो, पेप्सी कोल्ड ड्रिंक कंपनी हो, बहुत सारे बड़े बड़े कंपनी इवेंट वाले मुझे इवेंट मोटिवेशन स्पीकर करके लेके जाते, और पूरे वर्ल्ड के 16 कंट्री में जा चुका हूँ, अमेरिका 2-3, लंदन, केन्या, नाइजीरिया, थाईलैंड, बैंकॉक, मलेशिया, सभी जगह मैं जाकर आया हूँ, और प्रेजेंटेशन देने के बहाने सभी बड़े बड़े कंपनी में लेके जाता हूँ। बड़े बड़े HR लोग मुझे पूछते हैं, मैं उनको ऐसा मजाक में पूछता हूँ, मुझे क्यों लेके जाता हो, नहीं ना आप मोटिवेशनल स्पीकर है, अरे मैं बोलता हूँ मुझे मोटिवेशन का स्पेलिंग तक लिखने नहीं आता, और मुझे क्या मोटिवेशन का स्पीच आएंगे, नहीं ना आपका बिजनेस का जो फंडा है हमारे स्टाफ को, हमारे HR को बोलेंगे, उनकी स्फूर्ति बढ़ जाती है, उनका मोटिवेशन बढ़ता है, मैं ऐसा उनको मजाक में बोल देता हूँ, डॉक्टर अब्दुल कलाम जी को किसने मोटिवेशन सिखाया होगा, एक्टर अमिताभ बच्चन को किसने मोटिवेशन सिखाया होगा, क्रिकेटर सचिन तेंदुलकर को किसने मोटिवेशन दिया होगा, सिंगर लता मंगेशकर जी को किसने मोटिवेशन दिया होगा, हर एक के दिल से स्फूर्ति होनी चाहिए,
मैं एक दो घंटा यहाँ बातें करूँ, आप अगर बाहर जाके भूल जाएंगे तो मेरे मोटिवेशन स्पीच का क्या मीनिंग होगा? हर एक के दिल से स्पिरिट होना चाहिए, स्फूर्ति होनी चाहिए, वर्क इज वर्शिप एंड ड्यूटी इज गॉड, ऐसी भावना दिल में रखनी चाहिए। मैं इसे ऐसे ही बोल देता हूँ, अगर कहा मोटिवेशन की दुकान होती, अगर कहा मोटिवेशन की दुकान होती, उनके और मेरी अगर पहचान होती, भर देता आप सबका आंचल, चाहे उनकी कीमत डब्बी वाले की जान भी होती, जान भी होती, जान भी होती। तो हर एक को अपने दिल से स्फूर्ति होनी चाहिए, स्पिरिट होना चाहिए, तो मोटिवेशन आपका बढ़ता है। इसलिए मैं कहना चाहता हूँ, रखो भरोसा खुद पर, रखो भरोसा खुद पर। क्यों ढूंढते हो फरिश्ते? पंचों के पास कहाँ होते हैं नक्शे? फिर भी ढूंढ लेते अपने अपने जीने के रास्ते, अपने अपने जीने के रास्ते। ऐसे मोटिवेशन का मीनिंग होता है। नेक्स्ट, एक कोडिंग सिस्टम। मेरे फाउंडर मेंबर जब 3.5 गांव के डब्बे की डिलीवरी करते थे, 100 डब्बे की डिलीवरी गिरगांव, नायगांव, माजगांव, राधागांव तक, गांव देवी पार्षद हाउस में हाउस वाइफ मैडम को पूछते थे कौन से डब्बे कौन से गांव में डिलीवरी करने। अगर मैडम बोलती 25 डब्बा गिरगांव में दे, तो हमारे फाउंडर मेंबर कलर के टैग लेके जाते थे, तो टेलर के कपड़े के कटिंग, रेड कलर के 25 टैग, ब्लू कलर के 25 टैग, माजगांव के लिए रेड टैग बांधते थे, गिरगांव के लिए ब्लू टैग बांधते थे, या तो थ्रेड बांधते थे। ऐसे 100 डब्बे की डिलीवरी शुरुआत में करने लगे। फिर ऑयल पेन का जमाना आया, फिर इज इक्वल टू प्लस, राउंड डॉट, स्क्वायर, ट्रायंगल, ऐसे कुछ सिंबल लिखने लगे, कुछ एरोज, डबल डॉट, ट्रिपल डॉट, ऐसे फ्लोर वाइज वो लिखते, कोडिंग करते थे। जब मैं बम्बई गया था 74, मेरे पिताजी मराठी में कोडिंग कर रहे थे, डब्बे का स्पेस तो इतना छोटा है, तो अगर मैं इतने छोटे में विले पार्ला जो मैं इनिशियल लिखा वहाँ विले पार्ले लिखते थे मराठी में। 3 नंबर कस्टमर का डेस्टिनेशन स्टेशन है चर्चगेट में, नरीमन पॉइंट के लिए वो नरीमन पॉइंट लिखते थे। साइड में जो ई अल्फाबेट है, जो डब्बा वाला घर से डब्बा कलेक्ट करता है उसका रूट है। आगे जो रेड कलर से कोडिंग दिया है, वो डेस्टिनेशन पे डिलीवरी कौन से फ्लोर पे, कौन से बिल्डिंग पे, कौन सा पर्सन दे रहा है, उसका नंबर है। तो मैं अब कॉलेज की पढ़ाई 1974 to 79 तक मैं कर रहा था, और मेरे पिताजी पार्ला स्टेशन में बिजनेस कर रहे थे। रोज मैं मॉर्निंग कॉलेज करता था, दोपहर को रोज कोडिंग करने के लिए स्टेशन पे जाता था। शुरू में मैं भी मराठी में कोडिंग कर रहा था। जब मैं रेलवे स्टेशन में जाता था, पहले 74 में बम्बई में गया, तो रेलवे के जो इंडिकेटर्स वो भी लकड़ी के पट्टी पे लिखे होते थे, इंडिकेटर्स इलेक्ट्रॉनिक्स नहीं थे। जो फास्ट ट्रेन के लिए पट्टियां बदलने के रेलवे कर्मचारी आते, इस स्टेशन पे गाड़ी नहीं रुकेगी, वो 4-5 स्टेशन की पट्टियां प्लेटफॉर्म के इंडिकेटर में डाल देते थे। स्लो ट्रेन के लिए तो एक पट्टी, एक गाड़ी सभी स्टेशन पे रुकेगी। जब से इलेक्ट्रॉनिक इंडिकेटर्स बनने जा रहे थे, तो मैं देख रहा था कि इलेक्ट्रॉनिक इंडिकेटर के ऊपर लिखता था सी फॉर चर्चगेट होता है, बी फॉर बांद्रा हो सकता है, बी ओ फॉर बोरोली हो सकती है, ए फॉर अंधेरी हो सकती है, टी फॉर थाना हो सकता है। मेरे सब डब्बे वालों को मैंने आइडिया दी, देखो अभी क्या करो, जैसे इंडिकेटर्स बनने जा रहे हैं ऐसे स्टेशन का इनिशियल लिखो, रेसिडेंशियल स्टेशन आपको पहचानने होनी चाहिए हर एक कस्टमर का। तो विले पार्ला की जगह मैं वीपी लिखने लगा, कोई वीएलपी लिखते, कोई वीपी लिखते। और दूसरा एक मेरे माइंड में है, बम्बई में तो टोटल 70 स्टेशन है, डेस्टिनेशन 70 स्टेशन में डब्बा डिलीवरी करना है। हर एक स्टेशन को मैंने नंबर्स देके रखे, जैसे पोस्टल एड्रेस पे पिन कोड होते हैं हर एक स्टेशन के, ऐसे मैंने पिन कोड का आइडिया मेरे माइंड में आए। तो बम्बई में 70 स्टेशन है, 70 स्टेशन को मैं क्यों ना नंबर दूँ। 1 to 10 नंबर मैंने चर्चगेट के लिए देके रखे, 1 फॉर चर्चगेट ABCD रोड, 2 फॉर बैलाड फियर, 3 फॉर नरीमन पॉइंट, 6 फॉर CST, 10 फॉर गेटवे ऑफ इंडिया, 11 फॉर मरीन लाइन, 12 फॉर चर्नो। हर एक स्टेशन को मैंने नंबर्स देके रखे। अभी समझो वीपी कस्टमर का रेसिडेंशियल स्टेशन है, 3 कस्टमर का डेस्टिनेशन स्टेशन चर्चगेट में नरीमन पॉइंट के लिए। अभी समझो मैं विरले पार्ला स्टेशन का मुकादम हूँ, तो मैं विरले पार्ला स्टेशन का एग्जाम्पल आपके सामने रखना चाहता हूँ। मेरे ग्रुप में 25% है, आज भी मेरे ग्रुप में 25% है, मैं पकड़ के हम लोग 5% सब्स्टिट्यूट है। 25% के जितने भी मेरे कस्टमर के डब्बे हैं पार्ला स्टेशन में, रेसिडेंशियल स्टेशन में रहते, और पूरे ऑल ओवर मैं आज भी विले पार्ला का डब्बा कलेक्ट करता हूँ, ऑल ओवर बॉम्बे की डिलीवरी आज भी मैं कर रहा हूँ। तो मेरे कस्टमर के जितने भी डब्बे, सब डब्बे के ऊपर मुझे ग्रीन कलर से कोडिंग करना है, क्योंकि मेरे टीम का कलर शेड ग्रीन है। मेरे साथ कॉम्पिटिशन में दूसरी भी टीम है, मेरे साथ कॉम्पिटिशन में लड़ रहे पार्ला में, वो सेम कोडिंग रेड कलर से रेड कलर से कर सकते हैं। तीसरी टीम वो ब्लू कलर से कोडिंग कर, जैसे IPL क्रिकेट के ड्रेस कोड होते हैं अलग अलग टीम के प्लेयर के लिए, ऐसे हमारे कोडिंग के कलर शेड हमने यूज करके रखे। मेरे टीम का समझो 20% है,
जो पहला पर्सन नेरूड गुजरात सोसाइटी से 40 डब्बे 9 से 10 बजे टाइमिंग विलेपाला स्टेशन लेके आएगा उसको ये अल्फाबेट रूट, सेकंड पर्सन को बी ए, थर्ड को सी ए, जो ये अल्फाबेट रूट मैंने लेफ्ट में लिखा है, हनुमान रोड से 40 कस्टमर के डब्बे 9 से 10 बजे टाइमिंग में साइकिल पे कलेक्ट करके विलेपाला स्टेशन लेके आएगा उसका ये अल्फाबेट रूट है। समझो क्लास रूम में डिवीजन होते हैं ए बी सी डी जैसे स्टूडेंट के ऊपर, ऐसे हमारे 40 डब्बे के ऊपर ए बी सी डी रूट मैंने देख के रखा है। समझो ये पर्सन 40 डब्बे कलेक्ट करके विलेपाला स्टेशन लेके आएगा 10 बजे तक। अभी इस रूट में हनुमान रोड में 40 डब्बे है सब एक ही स्टेशन पे थोड़ी जॉब के लिए डिलीवरी लेके जाने, हर एक कस्टमर का अलग अलग डेस्टिनेशन स्टेशन हो सकता है, तो मैंने हर एक स्टेशन को नंबर देख रखा है। ये पर्सन 40 डब्बे विलेपाला स्टेशन लेके आएगा, वहाँ उसको मेरे टीम के समझो 20 पर्सन है, 20 × 40 यानी 800 डब्बे ग्रीन कलर के हो जाते हैं। दूसरे रेड कलर के टीम वाले 20 पर्सन समझो पकड़ो, उनके 800 डब्बे रेड कलर के हो जाते हैं। तीसरे ब्लू कलर के टीम के 800 डब्बे हो जाते, तीनों टीम के 60% × 800 यानी 2400 डब्बा टोटल मिक्सअप हो जाते हैं 10 सवा 10 बजे, और वहाँ सॉर्टिंग होती है 10 मिनट में। हर एक डब्बा वालों को हम लोग डेस्टिनेशन फिक्स दिया है, वो कभी चेंज नहीं होता है। समझो मैं ये पर्सन हूँ, मैं 40 डब्बे स्टेशन से लेके जाऊँगा, वहाँ जो 40 डब्बे 60% में से जो 40 डेस्टिनेशन स्टेशन पे कौन से मेरे रूट में डब्बे वो हर एक बकेट में मुझे छोड़ना है। वहाँ दूसरे 59% है पूरे पार्ला स्टेशन में रेड ब्लू ग्रीन कलर के, उनको पता है कि मैं अकेला सिंगल पर्सन विले पार्ला से नरीमन पॉइंट के डब्बे लेके जाता हूँ। मेरा 3 नंबर का बकेट होगा, मेरा खुद का लंच का डब्बा मैं 3 नंबर के बकेट में रखूंगा, बाकी जो 59 डब्बे वाला है वो 3 नंबर के जितने भी डब्बे 40 वो मेरे बकेट में लाके छोड़ेंगे, मुझे लेने की जरूरत नहीं, वो ऑटोमेटिकली 10 मिनट में मेरा बकेट फुल हो जाता है। मेरे पास जो 39 डब्बे मुझे 39 बकेट में छोड़ना है, लोअर पले का कौन सा बकेट है, अंधेरी का कौन सा है, बोरेली का कौन सा है, थाना का कौन सा है, मैं 40 डब्बे 40 बकेट में छोड़ देता हूँ, दूसरे 40% नरीमन पॉइंट में मेरे बकेट में ऑटोमेटिक फुल हो जाते हैं। तो मेरा जॉब वहाँ फिनिश नहीं होता है, मुझे वो नरीमन पॉइंट के डब्बे बाय ट्रेन पकड़ के युवराज थिएटर जाना है। पूरे विले पार्ला में रहने वाले मगर नरीमन पॉइंट में जॉब करने वाले मैं सिंगल पर्सन 40 डब्बे बाय ट्रेन युवराज थिएटर पहुँचता हूँ। अभी वहाँ मैं 40 डब्बे नरीमन पॉइंट में तो डिलीवरी कर नहीं पाऊंगा 12:30 के पहले, तो मुझे अंधेरी से एक पर्सन ज्वाइन होगा जोगेश्वरी घाट को परमुलून 60 हब स्टेशन से 60 डब्बा वाला सेंट्रल वेस्टर्न हार्बर रेसिडेंशियल एरिया से 40 डब्बे लेके 11:30 तक नरीमन पॉइंट के डब्बे युवराज थिएटर के पास 60% आते हैं। वहाँ 60 साइकिल्स होते हैं, हर एक साइकिल को मैंने नंबर दिया, जैसे डब्बा कलेक्ट करने के लिए ए बी सी डी अल्फाबेट रूट है, ऐसे लंच के डिलीवरी करने के लिए 60% होते हैं, इसलिए नंबर चूज किए 1 to 60 साइकिल ऐसे नंबर वाइज रखते हैं। समझो मेरी 9 नंबर की साइकिल है, मैं वहाँ 9 नंबर के साइकिल के पास विले पार्ले में मेरे रूट में 3 डब्बे कस्टमर के डिलीवरी के लिए मेरे रूट में 9 नंबर के रूट में होते, बाकी 37 डब्बे मुझे 37 साइकिल के पास नंबर वाइज छोड़ने हैं। बाकी जो सेंट्रल वेस्टर्न हार्बर रूट से जो डब्बे वाले आते हैं उनको पता मैं 9 नंबर का डब्बा वाला डिलीवरी रूट हूँ, वो मेरे पास 36 डब्बे छोड़ जाते हैं, तो मेरा इन शॉर्ट रूट बन जाता है। 3-4 बिल्डिंग में खाली 9 नंबर का मैं डिलीवरी पर्सन हूँ, 3-4 बिल्डिंग में मुझे 40 डब्बे डिलीवरी करने लंच के, मेरे पास जो 40 डब्बे 40% लेके जाते हैं दूसरे के 40 डब्बे मुझे डिलीवरी करने, तो मेरा 9 नंबर का डिलीवरी रूट है। मेरे रूट में कौन से बिल्डिंग में कौन से फ्लोर पर डब्बा देना है, समझो मेरा 9 नंबर का रूट, मेरे रूट में एक्सप्रेस टावर बिल्डिंग होगी तो एक्सप्रेस टावर बिल्डिंग का मैंने एक्स लिखा है, आगे कौन से फ्लोर एक्सप्रेस टावर बिल्डिंग को 25 फ्लोर से कौन से फ्लोर पे डब्बा रखा है 12 नंबर फ्लोर नंबर लिखा है। आगे कुछ एग्जांपल्स है, नेक्स्ट जो पहला टिफिन है ब्लैक कलर शेड ग्रुप का कलर शेड है, ई नंबर का डब्बा वाला घर से डब्बा कलेक्ट कर रहा है, विले पार्ला कस्टमर का रेसिडेंशियल स्टेशन है, 3 नंबर कस्टमर का डेस्टिनेशन स्टेशन चाहिए अपने नरीमन पॉइंट के लिए, नरीमन पॉइंट डब्बा डिलीवरी होने के बाद 5 नंबर का डब्बा वाला आपने साइकिल पे कलेक्ट करके एयर इंडिया बिल्डिंग में 12वीं मंजिल में लंच के लिए छोड़ देता है। आगे वाला ग्रीन कलर शेड ग्रुप का कलर शेड है, डी नंबर का डब्बा वाला घर से डब्बा कलेक्ट कर रहा है, घाट कोपर कस्टमर का रेसिडेंशियल स्टेशन है सेंट्रल रेलवे में, 13 नंबर कस्टमर का डेस्टिनेशन स्टेशन है वेस्टर्न रेलवे में चेन्नई रोड के लिए, चेन्नई रोड डब्बा डिलीवरी होने के बाद 2 नंबर का डब्बा वाला अपने रूट में कलेक्ट करके पंचरत्न बिल्डिंग में 9th फ्लोर में लंच के लिए छोड़ देता है। लास्ट वाला रेड कलर शेड ग्रुप का कलर शेड है, जी नंबर का डब्बा वाला घर से डब्बा कलेक्ट कर रहा है,
बोरवली कस्टमर का रेसिडेंसी स्टेशन है, 8 नंबर कस्टमर का डेस्टिनेशन स्टेशन चर्चगेट में फोर्ट एरिया के लिए, फोर्ट में डब्बा डिलीवरी होने के बाद 4 नंबर का डब्बा वाला आपने साइकिल पे कलेक्ट करके रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया बिल्डिंग में 2nd फ्लोर में कैंटीन में लंच के लिए छोड़ देता है। और लास्ट वाला ब्लू कलर शेड ग्रुप का कलर शेड है, 3 नंबर का डब्बा वाला घर से डब्बा कलेक्ट कर रहा है, थाना कस्टमर का रेसिडेंसी स्टेशन है, 6 नंबर कस्टमर का डेस्टिनेशन स्टेशन CST के लिए, CST डब्बा डिलीवरी होने के बाद 2 नंबर का डब्बा वाला आपने साइकिल पे कलेक्ट करके जनरल पोस्ट ऑफिस में 1st फ्लोर में लंच के लिए छोड़ दिया। इतने आसान कोडिंग सिस्टम है, बार कोडिंग क्या होती है, डी कोडिंग क्या, उसके बारे में कुछ आइडिया नहीं है। फिर से मैं एक बार पढ़े लिखे लोगों से क्षमा चाहता हूँ, पढ़े लिखे लोगों से अनपढ़ लोगों की मेमोरी स्ट्रांग होती है, स्टैमिना भी स्ट्रांग होता है मगर मेमोरी स्ट्रांग होती है। क्यों स्ट्रांग होती है? पढ़े लिखे लोग नोट कर सकते हैं, फिड कर सकते हैं, अटक जाएगा ओपन करके यूज कर सकते हैं। जो थम्सअप पर्सन है, अनपढ़ पर्सन है, वो नोट भी नहीं कर पाते, फिड भी नहीं कर पाते, उनको बाहर करके काम चलाना होता है। 40 कस्टमर के होम्स, 40 कस्टमर के डेस्टिनेशन स्टेशन, डिलीवरी पर्सन का रूट नंबर, बिल्डिंग का इनिशियल, फ्लोर नंबर बाहर करके रखते हैं। और भगवान ने भी कैसा जन्म दे के रखा, देखो इंसान को, जो ब्लाइंड पर्सन होते हैं ना ब्लाइंड, उनको भगवान ज़्यादा सुनने की ताकत दे के रखते हैं, और जो सुनने में कमजोर होते हैं उसको तेज नजरिया देके रखते हैं कि उसके सारे वो जिंदगी जी सके। ऐसे पढ़े लिखे लोगों की मेमोरी स्ट्रांग होती जा रही है, कम होती जा रही है, अनपढ़ लोगों की मेमोरी स्ट्रांग होती जा रही है कि उसके सारे वो अपनी जिंदगी चला सके, अपना जॉब चला सके, अपना बिजनेस कर सके। द फ्लो ऑफ लॉजिक, मेरे पास MBA, BMS, MMS होटल मैनेजमेंट के स्टूडेंट प्रोजेक्ट करने के लिए आते, केस स्टडी करने के लिए आते, डब्बे वालों को खुद को पता नहीं कि उनके बिजनेस में क्या फ्लो चल रहा है और क्या लॉजिक हो रहा है, मगर वो स्टूडेंट आके उन्होंने फ्लो ऑफ लॉजिक बना दिया है। डब्बे वाला का सिस्टम जान के कैसे डब्बे कलेक्ट करते हैं, पॉइंट ऑफ एग्रीगेशन है, सॉर्टिंग, अलग अलग डब्बे वाला अलग अलग रोड से 40-40 डब्बे 9 से 10 बजे टाइमिंग में आते, वह 10-10 बजे सॉर्टिंग हो जाती है, जोन्स पर डेस्टिनेशन, चिरनी रोड के लिए 12 नंबर के डब्बे बाय ट्रेन पहुंच जाते हैं, चर्च गेट के 10 स्पॉट होते हैं, 10 स्पॉट पे 1-10 नंबर के डब्बे वाले 10 डब्बे वाले 40-40 डब्बे लेके जाते हैं, लोअर पर के लिए 14 नंबर के डब्बे डिलीवरी होते हैं, वह 1-60% आते 11:30 तक, और डिस्ट्रीब्यूशन बाय कैरियर लंच टाइम टू अभी 12:30 के पहले पूरे के पूरे 2 लाख डब्बे लंच के लिए डिलीवरी होते हैं, और बैक टू होम एम्प्टी डब्बे वापस 1:30 के बाद रिटर्न जर्नी हमारे शुरू होते हैं, ऐसे वापस घर में 6 बजे वापस रिटर्न डब्बे जा जाए। नेक्स्ट, ये डब्बे की साइकिल है, 40 डब्बे हम कैसे लोड करते हैं? लोहे की 8 फिगर टाइप हम खड़िया बनाते हैं, कम ज़्यादा डिस्टेंस वाइज, ऐसे लो कॉस्ट रिलायबल सर्विस देने के साइकिल इतना बढ़िया व्हीकल है। साइकिल के पेट्रोल के दाम बढ़ने से हम कस्टमर से थोड़ी रोज साइकिल के पेट्रोल नहीं होते, कुछ प्रॉब्लम नहीं होते, इसलिए लो कॉस्ट रिलायबल सर्विस देने के साइकिल बढ़िया व्हीकल है, और इसलिए 40 डब्बे हम लेके जा सकते हैं। बाजू में डब्बा वाला कोडिंग कर रहा है, हर एक डब्बा वालों को वार्निंग देके देखो, कोडिंग पहला देखो, क्योंकि एक डब्बा रोज 6-7% के हनुमान लंच के लिए डिलीवरी होता है, पहले कोडिंग करो फिर डब्बा सप्लाई चेन में आना चाहिए। अगर कोडिंग नंबर निकल जाएगा तो 10 दादर का डब्बा घटकों पर चला, घटकों पर चर्चगेट चला जाएगा। जो मैं डब्बा कलेक्ट करता हूँ मुझे पहले देखना है कोडिंग है कि नहीं, भले मार्कर से करो, ऑयल पेंट से करो, कोडिंग करो फिर डब्बा सप्लाई चेन में दो, कोई मिस्टेक होगी नहीं। नेक्स्ट, ये बम्बई की लोकल ट्रेन की आइडिया, तो आपको पता होगी बम्बई की लोकल ट्रेन 10 सेकंड भी प्लेटफॉर्म पर रुकती नहीं है, और पूरे के पूरे बम्बई के 5000 डब्बे वाले 2 लाख कस्टमर के डब्बे वही लोकल ट्रेन से, वही लगेज कंपार्टमेंट से, वही टाइम पे ट्रेन पकड़ते, इतना सिस्टम हम लोग बना के रखे। और इसलिए जो बोरवली से ट्रेन शुरू हो जाती है उनको हमने वार्निंग दे के रखे डब्बे वालों को, वही ट्रेन पकड़ो, वही लगेज से ट्रैवल करो, जो कभी चेंज नहीं करो अपना लगेज कंपार्टमेंट, और अपने ट्रेन 10-20 की ट्रेन पकड़ो, आगे वाले कांदिवली हो, मलाड़ हो, जोगेश्वरी हो, गोरेगांव हो, एक दूसरे को लोड अनलोड करने के लिए हेल्प करना चाहिए। जो ट्रेन थाना से शुरू हो जाती है विक्रोली घाटकों पर मुलुंड के डब्बे वालों को लोड अनलोड करने की मदद करना चाहिए। अगर मैं सोचूं मैं भी दूसरे को मदद करूं तो खाली बोरवली के डब्बे वाले आगे निकल जाएंगे, मलाड़ के पीछे रह जाएंगे, पूरी सप्लाई चेन फेल होने वाली, सबके सब डब्बे वाले सब डब्बे जाएंगे तो ये सप्लाई चेन सक्सेस होने वाली है। इसलिए एक दूसरे को मदद करते, अंदर वाले डब्बा पकड़ते बकेट, पीछे वाले उनके ग्रुप के मेंबर पकड़ते, मिडल वाला खाली सर पे बकेट लेके खड़े रहते, 10 सेकंड में पूरे के पूरे 2 लाख डब्बे हम लोग प्लेटफॉर्म पे लोड अनलोड करके डेस्टिनेशन लेके जाने की तैयारी करते। इसलिए 12 कोस्ट ट्रेन है, 4000 किलोमीटर से
8000 डिस्प्यूट्स है, बट नो एक्स ड्यूटी पैसा डब्बे का काम शुरू हुआ था। जैसे कि एक फिल्म आई थी, डब्बे वाला सिस्टम भी ऐसा हो चुका है, प्यार किया नहीं जाता है, हो जाता है। ऐसा डब्बे वाला बिजनेस किसी ने किया नहीं, हो गया है। थर्ड जनरेशन से 130 सालों से हम लोग सिस्टमेटिकली बिजनेस बना के रखे, वही सिस्टम पे हम लोग चलाते, इसलिए बढ़िया कोई प्रॉब्लम आते नहीं है। नेक्स्ट, ये डब्बे वाला इन लोकल ट्रेन लगेज कंपार्टमेंट होते हैं, डब्बे वाले अपने टेंशन में जाए टूवर्ड्स चर्चगेट हो, टूवर्ड्स विरार हो, टूवर्ड्स कल्याण हो, टूवर्ड्स सीएसटी हो, 10:15 AM to 11:15 हम लोकल ट्रेन में डब्बे लोड अनलोड करके लेके जाते हैं। नेक्स्ट 11:50 AM चर्चगेट सीएसटी के बाहर पूरे के पूरे लोकल ट्रेन से डब्बे आ चुके हैं, सेंट्रल वेस्टर्न हार्बर के डब्बे वाले सब सॉर्टिंग करते और अपने अपने डिलीवरी के लिए तैयार हो रहे हैं। नेक्स्ट, ये रिटर्न जर्नी 1:15 से 2 बजे वापस एम्प्टी डब्बे वापस लेके आते हैं चर्चगेट पीटी के सामने, और रोज वह चेकिंग होती है। अगर हर एक दिल में डर होना चाहिए, मैं अच्छा जॉब करो तो आपको भी अच्छा जॉब करना चाहिए, आप अच्छे जॉब करो तो मुझे भी अच्छा, हर एक दिल में डर होनी चाहिए। मैं अगर आपके कस्टमर को डिले करूं तो आपका कस्टमर आपको फोन करेगा, देखो मेरा डब्बा वाला गलत जगह रखा था, कोई डब्बा वाला आया था, मुझे टाइम पे खाना नहीं मिला, तो मैं 2 बजे आपको तुरंत पूछूंगा, देखो आपने मेरे कस्टमर की आज गलती की है, मैं आपको कस्टमर की कल करूंगा। हर एक दिल में डर होनी चाहिए, मैं अच्छा जॉब कर रहा हूँ तो आपको भी अच्छा जॉब करना चाहिए। रोज डब्बे वाले 2 से 2:30 बजे डब्बा के चेकिंग करके झगड़े पे तुलाते, ऐसा बढ़िया नेटवर्क हमारा होता है। नेक्स्ट नेक्स्ट चीजिए, ये डब्बे वाला डिग्निटीज है। 4 November 2003 एट चर्चगेट स्टेशन, टाइम 11:20 AM to 11:40 AM, प्रिंस चार्ल्स विजिट टू द डब्बे वाला मुंबई। लंदन के महाराजा प्रिंस चार्ल्स मुंबई के डब्बे वालों के मिलने के लिए 4 नवंबर 2003 में आए थे। उनके पीछे जितेंद्र जैन साहब है, ब्रिटिश हाई कमीशन के प्रमुख, उन्होंने मुझे फोन किया 1 महीना पहले, अरे डब्बे वाले भाइयों, लंदन का राजा महाराजा डब्बे वाले बम्बई में आने वाले हैं, वो डब्बे वाले से मिलना चाहते हैं, आपकी क्या पोजीशन है, मुझे उनको ईमेल करना है, मुझे उनको खबर देनी है। मेरे माइंड में कैसा सवाल जाग उठा मुझे पता नहीं चला। मैंने बोला देखो, राजा हो महाराजा हो, हम उनका आदर करेंगे, सम्मान करेंगे, उनका स्वागत भी करेंगे, मगर डब्बे वाले की एक शर्त है। वो सामने से बड़े कर, इतना बड़ा लंदन का महाराजा आने वाला है आपको मिलने, आप उनके सामने शर्त रखना चाहते हो? वो भड़क गए मेरे फोन पे। मैं बोला सर सुनो तो सही, मैं आगे क्या कहना चाहता हूँ, कस्टमर हमारे राजा होते हैं, 2 लाख कस्टमर हमारे राजा है, कस्टमर हमारे भगवान होते हैं। अगर लंदन का राजा आएंगे बम्बई में बैठेंगे, 7 स्टार होटल ताज में उतरेंगे, महाराष्ट्र शासन को ऑर्डर करेंगे, चलो डब्बे वालों का बिजनेस एक दिन के लिए बंद करो और पूरे डब्बे वालों को मुझे मिलना है, मुझे ताज होटल में लेके आना है, ऐसा कदापि होगा नहीं। कस्टमर हमारे राजा होते हैं, कस्टमर हमारे भगवान होते, कस्टमर इज आवर किंग, नॉट ओनली सिंग इज आवर किंग, ऐसी भावना हम दिल में रखते हैं। प्रिंस चार्ल्स को खाली एक मैसेज दो, आप बम्बई में जरूर आइए, 7 स्टार होटल में जरूर रहिए, मगर आपको डब्बे वाले से जब मिलना हो तो डब्बे वाले जो स्पॉट बोलेंगे, जो टाइम बोलेंगे, वो टाइम पे फुटपाथ पे जाके आपको मिलना होगा, तो ही हम उसको मिलने के लिए टाइम देंगे। प्रिंस चार्ल्स ने वो शर्त मंजूर की। 800 टीम के 800 डब्बे वाले मुकादम उनका स्वागत में बैठे थे, बाकी डब्बे वाले का नेटवर्क भी चालू था, सॉर्टिंग भी चालू था। प्रिंस चार्ल्स बरोबर 11:20 AM को आए चर्चगेट स्टेशन के बाहर फुटपाथ पे, 4th नंबर प्लेटफॉर्म के बाहर डब्बे वाले का शॉर्टिंग भी चालू था। पहले आके उन्होंने पहला डब्बा खोलने को कहा, टिन के डब्बे के ऊपर कोडिंग होती है, वो नीचे अंडर स्टेनलेस स्टील का डब्बा होता है, दाल किस में रखते, चपाती किस में रखते, सब्जी किस में रखते, चपाती किस में रखते, लॉक कैसे किया जाता है, मिक्स क्यों नहीं हो रहा है, मुझे पूछ रहे। मिडल में कोडिंग के बारे में जानकारी लिए, आप कोई मैनेजमेंट सीखे नहीं, कोई डिग्री ले चुके नहीं, इतने 4 लाख टिपिंग का ट्रांजेक्शन रोज करते हो, जैसे मैंने आपको कोडिंग के बारे में जानकारी दी ऐसे मैं हिंदी में ट्रांसलेट करके, जयचंद्र जैन साहब उनको इंग्लिश में ट्रांसलेट करके समझा रहे थे। लास्ट में टिफिन का बकेट है, बकेट में 40 डब्बे का बकेट होता है, एक बकेट में से डब्बा उठाकर देखा, एक डब्बे का वजन अगर 1 kg 1.25 kg होता है तो 40 डब्बे का वेट 60-65 kg। आप सर पे लेके दौड़ते हो, कंधे पे लेके भागते हो, साइकिल पे दौड़ते हो, ट्रेन में लोड ऑन करते हो, आपका नेक का प्रॉब्लम है कि पेट की समस्या है कि कमर की प्रॉब्लम है क्या, सब इंक्वायरीज करने के बाद इट इज अमेजिंग वर्क इन द वर्ल्ड, ऐसी शाबाश के प्रिंस चार्ल्स ने हमें दी थी। प्रिंस चार्ल्स के लिए हम लोग डब्बा वाले की तरफ से एक मोमेंटो दिया था, एक लंच बॉक्स डब्बा भी मैंने दिया था उनको भर के, ड्राई फ्रूट भर के दिया, दाल चावल सब्जी नहीं दी थी, और एक कंप्यूटर कोड टोपी भी मैंने प्रिंस चार्ल्स को दी थी।
जब मैं प्रिंस चार्ल्स के सेकंड मैरिज में लंदन में गया था, प्रिंस चार्ल्स के सेकंड मैरिज में बकिंघम पैलेस में जहाँ अपना कोहिनूर डायमंड रखा है, उनके बाजू में प्रिंस चार्ल्स ने मुंबई डब्बा वाला का डब्बा, लंच बॉक्स डब्बा और कंप्यूटर को टोपी आबादित रखी हुई है। और प्रिंस चार्ल्स के शादी में इंडिया से खाली 3 पर्सन को निमंत्रण था, बम्बई के 2 डब्बे वाले और राजस्थान की महारानी गायत्री देवी की बहू पद्मिनी देवी, रॉयल फैमिली के नाते उनको एक निमंत्रण था। प्रिंस चार्ल्स को पहले ही खबर थी, एलिजाबेथ मैडम को पहले ही खबर थी कि डब्बे वाले की तरफ से हम लोग ने प्रिंस चार्ल्स के शादी में गिफ्ट दिया था। कैमिला भाभे के लिए पैठनी साड़ी दी थी, कंगन दिए थे, चप्पल दिए थे, प्रिंस चार्ल्स के लिए टर्बन दिए थे, शूज दिए थे। मीडिया ने पूरा माहौल बना के रखा था लंदन में, इंडिया में बेगाना शादी में अब्दुल्ला दीवाना है, मगर हमने क्यों दिया था गिफ्ट इतना बड़ा राजा को? जैसे कि सुदामा का गिफ्ट कृष्ण भगवान को कितना प्यारा लगा था, सुदामा का फुहार नाम की एक कहानी है, क्योंकि डब्बा वाले 125 साल से बम्बई में काम कर रहे थे, किसी ने आज तक किसी ने पहचाना नहीं, किसी ने बुलाया नहीं। अगर प्रिंस चार्ल्स जब से आए, जैसे एक परी से लोहे को टच होता है उसका सोना बनता है, ऐसे कहानी है, ऐसे प्रिंस चार्ल्स जब से आए 4 नवंबर 2003 के बाद डब्बे वाले पूरे वर्ल्ड फेमस बन चुके हैं। तो इसलिए हमने सोचा कि जिनकी वजह से डब्बे वाले का नाम पूरे वर्ल्ड में फेमस जिन्होंने किया है, उनकी सेकंड शादी की खबर हमें मीडिया की तरफ से मिली थी और उनके शादी में हम लोग गिफ्ट दिए थे। एलिजाबेथ मैडम इतनी खुश थी कि पूरे वर्ल्ड में से किसका गिफ्ट नहीं आया, पूरे मेरे बेचारे डब्बे वाले गिफ्ट दे रहे। उन्होंने जितेंद्र जैन साहब को फ़ोन किया, डब्बे वाले भाई को, मेरे 2 लड़के के शादी में 2 डब्बे वाले के जिसके पास पासपोर्ट है, वीज़ा बना हुआ, आप लोग खर्चा करो, एयर इंडिया की तरफ से होटल का अरेंजमेंट हम लोग ताज ग्रुप में रहने के करते हैं, उनको शादी के लिए मैनेज करो। तो राजस्थान की महारानी क्यों बुलाई कि प्रिंस चार्ल्स को पता था डब्बे वाले अगर लंदन में आएंगे इंटरव्यू लेना है, टीवी न्यूज़पेपर वाले तो इंग्लिश बोल नहीं सकते, तो ट्रांसलेट के लिए उन्होंने अरेंजमेंट की थी महारानी की शायद। ब्रिटिश हाई कमीशन में वीज़ा बना दिया, 2 घंटे में हमारा सुबह 12:30 बजे हम लोग वीज़ा के 8-8 फोटो उन्होंने अर्जेंट फोटो स्टूडियो हम लोग गए। 1 अप्रैल को प्रिंस चार्ल्स का सुबह जितेंद्र जैन साहब, 8 अप्रैल प्रिंस चार्ल्स की शादी हुई फिक्स हो रही थी 2005 को, 1 अप्रैल को जितेंद्र जैन साहब का फोन आया, डब्बे वाले भाइयों लंदन में राजा का शादी का आपका 2 डब्बे वाले के जाने का अरेंजमेंट करने का ऑर्डर आइए, आप फोटो लेके आइए। बोले इतना मैं घड़ी देख रहा था, फोन चल रहा था, मैं देख रहा था, मैं तो नींद में नहीं है, फोन चल रहा था, कैलेंडर देखा तो 1 अप्रैल फुल तो नहीं बना रहे भाई साहब, हम लोग जो हम सपने में सोचे ना, आप बोलते लंदन में जाने की तैयारी करो, आप पासपोर्ट लेके आओ, तो हम 8 अर्जेंट 8 फोटो लेके गए, वीज़ा उन्होंने बना दिया। तुरंत एयर इंडिया से नरीमन पॉइंट से भारत सरकार की एयरवेज सर्विस है, वहाँ से अपना डब्बे वाले भाइयों 2-3 दिन में आपको निकलना है, 8 तारीख को प्रिंस चार्ल्स की शादी है, आप जल्दी आइए, आपका वीज़ा बन चुका है, हमको टिकट देना है। सब लोग स्टाफ घर में जाने की तैयारी कर रहे थे, हम लोग 4-4:30 बजे ऑफिस में पहुंचे वीज़ा लेके, बड़े साहब ने अनाउंस किया, देखो डब्बे वाले का टिकट कंफर्म होने के सिवाय किसी को छुट्टी नहीं मिलेगी। वहाँ भी हमारे कस्टमर लंच का डब्बा खाने वाले वो भी खुश हुए, चलो डब्बे वाले कब लंदन देखेंगे, वो हमारे लिए आधा घंटा ओवर टाइम करने के लिए तैयार हो गए। हमारा जाने आने का फ्लाइट का टिकट उन्होंने दिया, उनके टेरेस पे एक नकली फ्लाइट है नरीमन पॉइंट में एयर इंडिया के बिल्डिंग में टावर पे, वहाँ हमको लेके गए नकली फ्लाइट के बाजू में, 2 डब्बे वालों को टोपी के साथ हमको खड़ा किया, पूरे स्टाफ ने हमारे साथ फोटो निकाल के लिया कि हमें याद रहना चाहिए कि भारत सरकार एयर इंडिया सर्विस की तरफ से लंदन के शादी के लिए जाने आने का टिकट एयर इंडिया ने किया था। रतन टाटा जी ने ताज ग्रुप का क्वालंस रेस्टोरेंट बकिंघम पैलेस के पीछे, उन्होंने इंडियन टाइप का होटल मैनेजमेंट के सब स्टूडेंट वहाँ स्टाफ काम कर रहे थे, इंडियन टाइप का खाना, इंडियन टाइप हिंदी भाषिक ड्राइवर, हिंदी भाषिक गाइड सब अरेंजमेंट करके उन्होंने 8 दिन हम लोग लंदन की सफर करके प्रिंस चार्ल्स की शादी अटेंड करके आए थे। सम अचीवमेंट्स, वर्ल्ड रिकॉर्ड इन बेस्ट टाइम, मैनेज सिक्सिंग माई रेटिंग, नेम इन गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड्स, रजिस्टर विथ रिप्लीज बिलीव इट और नॉट, रिसीव्ड ISO 9000 and 2000, इतने सारे सर्टिफिकेट हमें मिल चुके हैं, मगर इस सर्टिफिकेट पाने के लिए एप्लीकेशन हमने खुद ने लिखा नहीं है, एक एप्लीकेशन भी किसको दिया नहीं, कोई रुपया भी किसको रिश्वत दिया नहीं कि पेशे रखो और हमारे डब्बा वाला एसोसिएशन को एक ISO सर्टिफिकेट दीजिए। लोग आते हैं हमारे पीछे 15-20 दिन कैमरा लेके दौड़ते हैं,
फाइव स्टार होटल में रुकते हैं, पॉकेट का मनी खर्चा करते हैं और फोकट का सर्टिफिकेट भी देके जाते हैं। ये ऐसे सर्टिफिकेट हमें फोकट मिल चुका है, एक रुपया भी हमारा खर्चा हुआ नहीं, एक एप्लीकेशन भी हमने दिया नहीं है। आप भी अच्छा नेटवर्क करो, आपके पीछे दुनिया भाग कर आ सकती है। डब्बा वाला का नेटवर्क बहुत बढ़िया हो चुका है, इसलिए लोग आते रोज हमारे पीछे शूटिंग करके लेके जाते। नेक्स्ट, ये आईएसओ टीम दिल्ली से आई थी, इतनी क्राउड रेलवे में हम लोग डब्बे लेके जाते और आईएसओ सर्टिफिकेट देने के लिए एक महीना हमारे पीछे इतना बड़ा कैमरा लेके शूट कर रहे थे साहब। एक उनको मैंने पहले बोल दिया आईएसओ सर्टिफिकेट दो या मत दो, एक महीने के लिए आप फर्स्ट क्लास का रेलवे टिकट निकालो सीजन पास और फर्स्ट क्लास में कैमरा लेके जाओ। चर्च गेट में मिलना है, लोअर पैर में मिलना है, दादर में मिलना है, वहाँ मैं मिलूंगा, मगर लगेज कंपनी में आप आओगे तो आपका कैमरा टूट जाएगा। और ऐसे एक दिन एक महीना उन्होंने शूट किया, मगर लास्ट दिन उन्होंने जीत पकड़ी। देखो मुझे लोड अनलोड कैसे करते लगेज कंपनी में, पार्ला से चर्च गेट देखना है। मैंने बोला मंडे तो फ्राइडे बहुत मुश्किल बात है, सैटरडे हाफ डे होता है, डब्बे कम होते हैं, क्राउड कम होती है। जो लोकल ट्रेन चर्च गेट से अंधेरी हुआ वापस पार्ला आती है, मैं सैटरडे के दिन उनको कैमरा लेके एक डब्बा वाला साथ में दिया। अंधेरी होके रिटर्न ट्रेन आई पार्ला से, वो कोने में बैठ के आए थे और लोड आउन कैसा होता है दादर से चर्चगेट तक, और ऐसे शूटिंग करके दिल्ली में बुलाकर मुझे आईएसओ सर्टिफिकेट उन्होंने दिया था। नेक्स्ट, ये रिचर्ड ब्रांसन है, वर्जिन अटलांटिक एयरवेज के चेयरमैन। प्रिंस चार्ल्स जाने के बाद रिचर्ड ब्रांसन आए बॉम्बे में और पूरे रेलवे पीआरओ से उन्होंने एक महीना स्टडी किया था पुलिस वालों ने, रेलवे पुलिस वालों ने, कि मुझे डब्बे वाले के साथ सफर करना है लगेज कंपार्टमेंट में। रेलवे पुलिस बोले देखो विदाउट लगेज वाले को अलाउड नहीं करते, आपको अगर देखना पड़ेगा, सर्वे करना पड़ेगा। हम लोगों ने पूरी पुलिस हमारे पीछे, कौन से टाइम पे डब्बे वाले, कौन से प्लेटफॉर्म पे खाली लगेज होता है, कौन से टाइम प्लेटफॉर्म खाली होता है चढ़ने के लिए, पब्लिक क्राउड कम होती है। उन पहले अगर वो जोगेश्वरी गोरेगांव आते या तो यूक्रेन, हम धक्का मार के निकाल देते, क्योंकि डब्बे के ऊपर डब्बे और लगेज कंपार्टमेंट तो छोटा होता है। पब्लिक के लिए 12 कोच ट्रेन के होते हैं, मगर लगेज कंपार्टमेंट छोटा होता है, उसमें शूज चप्पल पैंट पहन के डब्बे वाले के ऊपर पैर देते हैं पब्लिक, तो हमें गुस्सा आता है, तो हमें झगड़ा होता है, इसलिए हम विदाउट लगेज वाले को अलाउड नहीं करते। मगर उन्होंने एक आइडिया दी रेलवे पुलिस वाले ने, देखो दादर स्टेशन आप अच्छा है, दादर से चर्चगेट जा सकते मगर आप विरार कल्याण डोंबिवली मत जाइए, पब्लिक को पैर रखने के लिए लोकल ट्रेन में जगह नहीं होती है, दादर तक आधी ट्रेन खाली हो जाती है, आधे डब्बे भी निकल जाते, वो दादर में आके खड़े रहे। साथ में टीवी कैमरे वाले थे, न्यूज़पेपर वाले थे, पुलिस वाले थे, शूट कर रहे थे डब्बे, उनके पीछे रिचर्ड ब्रांसन आए दादर में, लगेज कंपार्टमेंट घुस आए तो हम पुलिस वाले देख के डर गए, मीडिया के लोग देख के डर गए, झगड़ा नहीं कर पाए। हम डब्बे वाले के लिए उन्होंने रेड टी शर्ट बनवा के लाए थे, उनके लिए ब्लू, हमारे लिए रेड, पॉकेट पे लिखा था वर्जिन अटलांटिक एयरवेज। दादर से लेके चर्चगेट तक सवाल जवाब करते करते हम लोग चर्चगेट गए, पुलिस वाले भी साथ में थे, उल्टा सुलटा बात करने की हिम्मत नहीं हुई डब्बे वाले की उनके साथ। और चर्चगेट जब हम चर्चगेट स्टेशन में डब्बे उतार रहे थे, पूरा चर्चगेट स्टेशन का माहौल उस दिन चेंज करके रखा था पुलिस वालों, रेलवे पुलिस वालों ने, रोज नहीं करते मगर उस दिन करके रखा था। वो पुलिस वाले आए, देखो डब्बे वाले आज आप एक गेट से जाना, पब्लिक के लिए हम अलग गेट खोल देते हैं, आप इस गेट पे सब डब्बे वाले एक लाइन से जाएंगे। बोले क्यों? नहीं नहीं वो बड़े साहब है, उनके लिए कुछ शूट करना है, फोटो निकलना है। हम पीछे से धक्का मारे, चलो भाई जल्दी करो, डब्बा देने में देरी हो रही। पूरे मीडिया के लोग कैमरा लेके खड़े थे, पुलिस वाले थे, डॉग स्क्वाड थे, लेडीज पुलिस थे, पत्रकार थे, सब मीडिया के लोग शूट कर रहे थे। डब्बे वाले को कुछ खबर नहीं, हम लोग पता नहीं कौन है, कहाँ से आए, चलो भाई जल्दी करो, डब्बा देने में देरी हो रही है। मीडिया के लोग सुन रहे थे, डब्बे वाले उनको भड़क रहे रिचर्ड ब्रांसन के ऊपर। एक मीडिया के लोग रिचर्ड ब्रांसन क्यों डब्बे वाले को दखल देते, क्यों उनका काम टाइम बर्बाद करते हो? तब हमें पता ना चला कि उनका नाम रिचर्ड ब्रांसन है। तो बोले रिचर्ड ब्रांसन, उनको हाथ जोड़ के मीडिया के लोग कहते थे कि मैं रिचर्ड ब्रांसन हूँ, वर्जिन अटलांटिक एयरवेज का चेयरमैन हूँ, बड़े बड़े वर्ल्ड में, बड़े बड़े कंट्री में मेरे बड़े बड़े ऑफिस है। मैं डब्बे वाले, फिर वर्जिन अटलांटिक एयरवेज का डब्बे वाले के क्या ताल्लुक है? नहीं नहीं मुझे डब्बे वाले के साथ 20-25 फोटो लेना है। क्या करेंगे फोटो लेके? बोले मुझे डब्बे वाले के साथ 20-25 फोटो लूंगा, मेरे पूरे वर्ल्ड में, बड़े बड़े कंट्री में, बड़े बड़े ऑफिस है, दीवार के साइज ऐसे फोटो बनाऊंगा और अपने दीवार पे चिपकाऊंगा। मेरे स्टाफ जब एंट्रेंस करते सुबह 10-10:30 बजे, उनको मैं दिखाना चाहता हूँ कि काम करो तो बॉम्बे डब्बे वाले जैसा करो, 6 सिग्मा छोड़ो मगर 2 सिग्मा तक अपनी एयरवेज लेके जाने की कोशिश करो। ऐसा संदेश देने के लिए रिचर्ड ब्रांसन ने ऐसे फोटो अपने बड़े बड़े कंट्री में, बड़े ऑफिस में लगा के रखे हुए। नेक्स्ट, ये टॉप 50 इंडियन पर्सन है, टॉप 50 इंडियन में मेरा फोटो फर्स्ट लाइन में सेकंड लास्ट टोपी के साथ लगा दिया है।
अमिताभ बच्चन, प्रिया दत्त, 2008 की लिस्ट में DNA इंग्लिश पेपर में सर्वे किया था और टॉप 50 इंडियन में मेरा फोटो लगा था। इनके काबिल है कि आज तक मुझे पता नहीं है, पर DNA पेपर में धन्यवाद देना चाहता हूँ कि टॉप 50 इंडियन में मेरा फोटो उन्होंने लगा दिया है। नेक्स्ट, ये लेटर आया था प्रिंस चार्ज की तरफ से जब हेवी फ्लड आई थी बॉम्बे में मिठी रिवर को, और हम लोग 3:30 बजे बांद्रा स्टेशन में मैं खुद अटक गया था। मिठी रिवर की बाढ़ और सागर की भर्ती एक साथ मिल चुकी थी, पूरी रेलवे सिस्टम फेल हुई थी, पूरी कार बंद हो चुकी थी, बस बंद हुई थी, रेलवे बंद हुई थी, सिग्नल सिस्टम फेल हुई थी, मगर बम्बई के डब्बे वाले साइकिल पे 3 फुट पानी में डब्बे दे रहे थे रिटर्न जर्नी में। मैं खुद चलते चलते इतने 3 फुट पानी में हाईवे से चलते अंधेरी तक गया था, मेरे डब्बे वाले साइकिल पर रिटर्न एम्प्टी डब्बे दे रहे थे। इंटरनेट से प्रिंट चार्ज ने देखा, पूरी बम्बई बंद हो चुकी थी, अभी मेरे डब्बे वाले काम कर रहे बम्बई में, और साइकिल तो अब 3 फुट पानी में आराम से चल सकती है, ना पेट्रोल टैंक के पानी जाने से इंजन बंद होने वाला है, ना साइलेंसर में पानी घुसने से गाड़ी बंद होने वाली है। 3 फुट पानी में हम डब्बे दे रहे थे, इंटरनेट से प्रिंट चार्ज ने देखा हुआ, उन्होंने लेटर लिखा मेरे नाम से, मैं, मेरी माँ, मेरी वाइफ, मेरा देश, भगवान से प्रार्थना करता हूँ पूरे डब्बे वाले का जो बारिश की वजह से संकट चल जाए ऐसे शुभेच्छा लेटर प्रिंस चार्ल्स हमारे नाम से लिख सकते हैं, मगर भारत देश का कोई नेता लीडर अभी तक ऐसा लेटर लिखा नहीं है, ये मेरा दुर्भाग्य के सौभाग्य आज तक पता नहीं है। थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद, नमस्ते, नमस्कार, सत श्री अकाल, सलाम अलैकुम, जय हिंद, जय महाराष्ट्र, धन्यवाद, नमस्ते, सत श्री अकाल, थैंक यू, गॉड ब्लेस यू, धन्यवाद, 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 नमस्ते, नमस्ते। और जाते जाते एक संदेश भी देना चाहता हूँ, खुदा हो या भगवान हो, खुदा तेरे दरबार में हम फरियाद करते हैं, खुदा तेरे दरबार में हम फरियाद करते हैं, इतना ज्यादा नॉलेज हमें मत दो जो हमारा डब्बा वाला बिजनेस बर्बाद कर दे, बर्बाद कर दे, बर्बाद कर दे।